So let us start, guys. Now, see, the topic is interview preparation. Now, since the topic is interview preparation, so first thing that you need to understand is that how is every time your procedure going to be taken? Mostly, the step-by-step procedure is going to be this way. But ho sakta hai isme se koi step skip bhi ho jaye, right? For example, the first step is your aptitude test, right? Next is your technical test. What is this? I am going to explain you in detail what is this all about. So don't worry. The third step is group discussion. The fourth step is technical interview. And the fifth step usually is your HR interview. And after that, the selection is done. Now, aptitude test is like checking your math ability, checking your communication skill ability, checking your reasoning ability. It is usually done to see that whether you will be fit into an organization or not. Are you fit for the company or not? Iske liye aptitude test conduct karte hain. So aptitude test se person can judge you that how much capable you are, right? Next is the technical test. Purely it is your mechanical related questions will be asked. The questions from thermal engineering, design side, such questions will be asked. The next would be GD. Now see, this every time group discussion round will not be there. Suppose there are so many participants, like there are n number of participants and then screening is required. Tabhi koi company group discussion round karti hai. Otherwise group discussion round nahi hota hai. Next is your technical interview. So one-on-one technical interview, the person face to face will ask you the questions regarding right? Like suppose he will be asking you what are the different theories of failure, which is your favorite subject, right? If from your favorite subject, like this is the question, are you able to answer? So purely the technical interview would be there. Next is your HR interview. HR interview hi hum aaj sabse zyada discuss karenge, kyunki HR interview mein hi sabse zyada problems students face karte hain. Technical acha hota hai, aptitude prepare karke aate hain, but usually there is a lot of problem in the HR interview. So what are those 20-30 questions which are there in the HR interview that we need to go through it? So let us go through it. I'm going to first start with the aptitude questions. Kaise questions hote hain aptitude mein? And why is it ke aptitude test lete hain? Why is the reason? Kyun aptitude test lete hain hamare employers? Now see guys, aptitude is a way for employers to access a candidate's ability. Kitni abilities hai? Math ki ability kaisi hai? Communication ki ability kaisi hai? Imagination ki ability kaisi hai? How is the person good with certain skills and abilities? So different testing formats are there. I'll tell you what formats are there. Kaise questions aate hai usme. I'll share it with you, right? But aptitude test lene ke peeche reason kya hai? The person wants to see that if the employer will put you in certain difficult conditions, then will you be able to pass through difficult difficult situations? Will you be able to perform difficult tasks if they are given to you? Will you be able to react positively to some certain difficult situations if you will be facing in the work? So because of this, the aptitude tests are taken. Kya kya hota hai usme? There will be problem solving skills. There will be prioritization. Like ek ke baad dusra kaam aaya, dusre ke baad tisra kaam aaya. To kaise karoge aap log? Numerical ability kaisi hai aapki? Right? Imagination ability kaisi hai? Something is in pictures and graphs. Like we all are have studied machine design and industrial drafting. In that you would have drawn certain sheets where every part or every component you would have imagined in your front view, your side view, your top view. So how are you good with your pictures, graphs? Can you study those pictures and graphs nicely and
Can you react to it nicely? So for that reason, guys, things are done. Aptitude test is taken, right? So let us see what kind of questions can be asked in the aptitude test. I will also tell you how to prepare aptitude test. कहाँ से कैसे prepare करना चाहिए आपको aptitude test, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, right? So guys, you can see on your screen. I hope everyone is able to see the screen clearly. Yes or no, guys? Yes, sir. See, diagrammatic reasoning. Certain diagrams are given to you. Flow charts are given to you. Machine drawing components are given to you. Then are you able to like properly understand those diagrams and give a logical reasoning for that? So those type of questions are diagrammatic reasoning. Numerical reasoning, your mathematical abilities. आपको ratio and proportion पे questions आएंगे, percentage पे question आएंगे. Sumit's father is 2 times elder than him, but Sumit's brother is 5 years younger than him. Then what is the age of Sumit, his father, his brother? So age related questions, some typical mathematical questions, numerical questions can be asked to you. Verbal reasoning, synonyms, antonyms, figures of speech, verbs, nouns, adjectives, prepositions, right? So grammatical questions can also come to you. कोई एक ऐसी pattern दी होगी आपको, right? Like 2 2s are 4 plus 1 5 लिखा होगा, 3 3s are 9 plus 1 10 लिखा होगा, उसके बाद क्या? So certain pattern related questions would be there, data analyzation questions would be there. कोई एक सिचुएशन दी होगी आपको और उस सिचुएशन को आपको सॉल्व करने से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे. लॉजिकल रीजनिंग, पैटर्न, सीक्वेंसेस रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जिसमें आपको शेप्स देखने होंगे, इमेजिनेशन करना होगा, आपके आईक्यू टेस्ट्स होंगे. सो सच क्वेश्चंस आर एप्टीट्यूड टेस्ट क्वेश्चंस एंड यू हैव टू स्टार्ट स्टडीइंग एप्टीट्यूड. Guys, it is not that every industry which will come will only start with technical test. For if the person sees that there are lot many students who are appearing for interview, to unko screening karna padega. So sabse pehla step aapka aptitude ka hi hoga. Kaise question aayenge aptitude mein? Let us see some examples. I'm putting forth some examples in front of you. So you will understand, okay, such questions we have to practice. Don't worry, I'm also going to tell you like from where you can study your aptitude and you can be very, very good with your aptitude. See, there is a question. 60% of employees of the company are women. Now guys, it is very clearly understood. 100% employees hai, to usme se 40% are male, 60% are females, right? Usme se 75%. So 75% of 60 आपको करना है. 75% of women earn 2000 or more in month. Total number of employees who earns more than 2000 per month in the company is 60% of total employees. What fraction of men earns less than 20,000 per month? See guys, explanation is given there below. 40 are male, 60 are female. 45 women are going to earn 20,000. So total employees agar 20,000 earn kar rahe, right? So agar 45 women hai, so remaining 15 would be the males, right? So 25 by 40, this much would be your ratio, fraction. So ratio and fraction, percentage, right? Us pe questions aa sakte hai. Math, calculating ability aapko bahut zyada karni hai. And guys, I'll tell you. Sir, voice clear nahi aa rahi hai. सर वॉइस क्लियर नहीं है. जस्ट अ सेकंड सर, वॉइस क्लियर नहीं है आपकी. ओके ओके, वेट फॉर अ सेकंड. गाइस, आई होप नाउ इट इज क्लियर. आई थिंक मोस्टली माय वॉइस इज हर्ड. यस सर, कुछ लोगों को शायद सुनाई नहीं दे रहा होगा. आपका नेटवर्क चेक करो गाइस, अदरवाइज आई एम क्लियरली ऑडिबल. Few seconds के लिए नहीं हुआ. Okay, fine. So guys, I will tell you one website. एक बहुत अच्छी website है, Great Learning. Virat Kohli is promoting that website, if you know that.
ग्रेट लर्निंग वेबसाइट पे जाओ आप एंड फ्री कोर्सेज के मॉड्यूल में आप जाओ, वहां पे इंटरव्यू प्रिपरेशन ऐसा एक कोर्स है, 3 आवर्स कोर्स, इट्स अ वेरी नाइस कोर्स. मैथमेटिकल एबिलिटी ऐसा एक कोर्स है, एप्टीट्यूड ऐसा एक कोर्स है. There are such free courses. आपको कुछ नहीं पे करना है. You just have to click. जब आपको ऐसा लगे that at a stretch 3 hours I can sit and I can read that course, I can go through that course, right? Then take those 3 hours course, start. Just आपको सुनना है person को, बीच बीच में quiz आएगी, last में final quiz आएगी. 10 marks की quiz होती है. If you get 6 out of 10, then you will get a certificate, which is a very nice thing. You can also flaunt that certificate into your resume. आप लिख सकते हो that I have done these courses. मैंने ऐसे छोटे-छोटे इतने अच्छे-अच्छे courses किए हैं, like Excel के courses भी है. If you are not good with Word, Excel, PowerPoint presentation, those related courses are also there. Aptitude questions, there are so many aptitude questions. English. If you are weak in English and you think that you need to improve your English for interview, then those questions are also there. So guys, there are some free sites where you can go through those courses and you can clear your math ability, your English ability also. Let us see one more question, guys. There is a verbal reasoning question. बहुत अच्छा question है, उसमें ऐसा नहीं बोला है उन लोगों को. अगर आप आंसर नहीं देखोगे और सिर्फ क्वेश्चन देखोगे तो दे हैव नॉट गिवन यू एनी हिंट. दे हैव जस्ट रिटन 1 is not, 2 is hurry, 3 is away, 4 is run एंड 5 is did. सो ऑब्वियसली यू नो इट दैट हरी डिड नॉट रन अवे. यही एक सेंटेंस फॉर्मेशन बनता है. सो द क्लियर सेंटेंस फॉर्मेशन विल बी 2, 5, 1, 4, 3. सो दिस इज अ वर्बल रीजनिंग क्वेश्चन. यू कैन ऑल्सो कॉल दिस एज अ पैटर्न क्वेश्चन और अ सीक्वेंसिंग क्वेश्चन. तो ऐसे क्वेश्चंस आपको एप्टीट्यूड में आ सकते हैं. सर डाउट. हाँ बोलो. सर देयर इज आल्सो एन अल्टरनेटिव सेंटेंस फॉर्मेशन फॉर दिस वन. बिकॉज कैन आई कैन आल्सो बी सेइंग डिड हरी नॉट रन अवे. डिड हरी नॉट रन अवे, बट डिड हरी नॉट रन अवे के बाद क्वेश्चन मार्क नहीं है ना. एग्जैक्टली, अब मैं वही बोलने जा रहा था. अवे के बाद, अवे के बाद क्वेश्चन मार्क नहीं है. ऑल्सो अगर आप वो भी फॉर्म करोगे डिड हरी नॉट रन अवे, तो कहीं पे भी ऑप्शन में पीछे 3 है ही नहीं अवे, तो वो बन ही नहीं रहा है. आप देखो, राइट, देयर इज ओनली 1 पैटर्न जिसमें 3 एंड में आ रहा है. बट आपने जो बोला क्वेश्चन मार्क वाला, उसमें भी अवे लास्ट में ही पुट डाउन किया ना आपने, तो उसमें अवे ऐसा और कोई ऑप्शन है ही नहीं थर्ड वाला, राइट. सो यू विल हैव टू practice such questions, guys. Now I'll tell you where to practice. Is it okay, guys? Yes or no? I want answer from you all. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. So see, guys, now from where should you prepare your aptitude? See, यहाँ पे मैंने ये जो you can see here what I have done. ये जो diagram है, that is your properly you have to hit the target. राइट, मतलब एप्टीट्यूड आपका बहुत बहुत अच्छा होना चाहिए गाइस. अगर आप गेट प्रिपेयर करने वाले हो, अगर आपने सोचा है आगे जाके आई वांट टू गो फॉर गवर्नमेंट एग्जाम्स आल्सो, आई वांट टू क्रैक कैट, मैट, एनमैट, देयर आर सो मेनी एग्जाम्स लाइक दैट. फॉर दैट आल्सो यू विल रिक्वायर एप्टीट्यूड. इफ यू आर गोइंग टू गो, यू आर गोइंग टू चूज एन ऑप्शन फॉर फॉरेन, तो IELTS के लिए भी आपको एप्टीट्यूड की तो जरूरत पड़ेगी, राइट. सो डू प्रिपेयर इट. बुक्स है एप्टीट्यूड रिलेटेड. आप कोई भी बुक स्टोर पे, टेक्निकल बुक्स जहां पे सेल हो रही है या नॉन टेक्निकल हो रही है, यू कैन टेल देम दैट गिव मी अ वेरी गुड एप्टीट्यूड जिसमें रीजनिंग, लॉजिकल रीजनिंग, मैथमेटिकल एबिलिटी, सीक्वेंस पैटर्न्स, ऐसे क्वेश्चंस आप देख सकते हो. बुक्स परचेज कर सकते हो. आई थिंक दिस इज द बेस्ट ऑप्शन. इंटरनेट और एप्टीट्यूड एप्स के अलावा एक अच्छी सी एप्टीट्यूड की बुक खरीद लो, विच कैन बी विथ यू फॉर अ लाइफ टाइम. गाइज, देयर इज अ वेरी फेमस सेइंग दैट इट इज नॉट द एप्टीट्यूड बट इट इज द एटीट्यूड विच इज गोइंग टू टेक यू टू द ऑल्टीट्यूड, राइट. आपका एप्टीट्यूड नहीं, बट आपका एटीट्यूड ही है जो आपको
ऑल्टीट्यूड पे मतलब टॉप पे ले जाएगा, बट आई डोंट एग्री विथ दिस. आपका एप्टीट्यूड भी बहुत बहुत जरूरी है. योर लॉजिकल रीजनिंग, योर आईक्यू लेवल, हाउ डू यू रिएक्ट विद सर्टन सिचुएशंस, हाउ आर यू गोइंग टू हैंडल स्ट्रेसफुल सिचुएशंस, इन सब के लिए आपका एप्टीट्यूड, आपका आईक्यू बहुत जरूरी है. और वो प्रैक्टिस से ही आएगा. और वो एक टाइम पे करके छोड़ देना ऐसा नहीं चलेगा. लाइफ टाइम आपके पास एक अच्छी एप्टीट्यूड की बुक रखो, एक टारगेट रखो. जब इंटरव्यूज आएंगे तो रोज के 50 क्वेश्चंस में डेली सॉल्व करूंगा. एक घंटा गेमिंग करते हो, गेमिंग कॉन्सोल्स पे जाते हो आप लोग, राइट? कुछ ना कुछ गेम्स खेलते हो, बिंज वॉचिंग करते हो, मूवीज देखते हो. उससे अच्छा सिर्फ एक घंटा 50 क्वेश्चंस के लिए निकाला रोज का, 100% यू कैन क्रैक एनी इंटरव्यू दैट यू वॉन्ट. रिमेंबर दिस इज द फर्स्ट स्टेप एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप. यहीं से कुछ लोग स्क्रीनिंग में बाहर निकल जाते हैं क्योंकि उनकी एप्टीट्यूड एबिलिटी बहुत पुअर रहती है. सो गाइज मेक श्योर दैट यू परचेज अ बुक. अदरवाइज इंटरनेट पे बहुत अच्छी अच्छी साइट्स हैं. जो दो क्वेश्चंस मैंने अभी आपको दिखाया वो इंटरनेट से ही मैंने लिए. जस्ट टाइप दैट एप्टीट्यूड क्वेश्चंस, सैंपल एप्टीट्यूड क्वेश्चंस, आपको एन नंबर ऑफ गूगल की साइट्स मिल जाएगी. अगर आप कहीं पे फ्री बैठे हो, इंस्टेंट आपको एप्टीट्यूड के क्वेश्चन सॉल्व करने, यू कैन डू दैट ऑल्सो. प्ले स्टोर पे चले जाओ, बहुत सारे एन नंबर ऑफ एप्लीकेशंस आर देयर रिगार्डिंग एप्टीट्यूड. कोई भी एक पे क्लिक करो, सॉल्व करना स्टार्ट करो, आंसर्स के साथ आपको मिल जाएंगे, राइट? सो मेक श्योर यू आर प्रिपेयरिंग गुड फॉर योर एप्टीट्यूड. एनीथिंग एनीवन वांट्स टू आस्क, प्लीज आस्क. इफ यू हैव एनी डाउट देन टेल मी. नो, प्रोबेबली नॉट. नाउ गाइज यू कैन सी ऑन योर स्क्रीन. अब आते हैं बिल्कुल हमारे मैकेनिकल पे. वी ऑल आर मैकेनिकल स्टूडेंट्स, राइट? So technical questions will be purely from mechanical engineering side. Fluid mechanics में से आपको पूछ सकते हैं what is viscosity index, right? You should be knowing what is the unit of kinematic viscosity, what is the unit of dynamic viscosity. Engineering mechanics and strength of materials में सबसे favorite question stress strain curve पे आता है. Stress strain curve में horizontal axis पे क्या plot होता है, vertical axis पे क्या plot होता है, guys? Who will tell me? In a stress strain curve, what is plotted on x axis, what is plotted on y axis? Yes, so roll number 7 has raised hand. Sir, horizontal pe stress plot hota hai aur vertical pe strain plot hota hai. Is it? Are you sure? Guys, kya plot hota hai? Vertical pe stress plot hota hai. वर्टिकल पर स्ट्रेस होता है, यस, एंड हॉरिजॉन्टल पे स्ट्रेन प्लॉट होता है. हॉरिजॉन्टल, हां, ये कितना हमें ऐसा लगता है कि इट्स सो इजी क्वेश्चन. इट इज एन इजी क्वेश्चन, बट समटाइम्स व्हेन वी आर इन फ्रंट ऑफ अ टेस्ट पेपर वी गेट कंफ्यूज्ड. सो प्रिपेयरिंग फॉर टेक्निकल टेस्ट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. जस्ट लाइक योर एप्टीट्यूड बुक्स, सबसे नीचे देखो मैंने लिखा है, देयर इज अ वेरी नाइस बुक, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन ऑफ आरके जेल. इनफैक्ट गूगल पे तो वो फ्री में भी अवेलेबल है, आप डाउनलोड करके आपके मोबाइल में रख सकते हो एंड जब चाहे आप उसको ओपन करके क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो. थर्मोडायनेमिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन आ सकते हैं, व्हाट इज एंथाल्पी, व्हाट इज एंट्रोपी. पावर प्लांट इंजीनियरिंग पे क्वेश्चन आ सकते हैं, राइट? स्टीम टर्बाइन्स, गैस टर्बाइन्स, राइट? मटीरियल साइंस एंड इंजीनियरिंग का सबसे फेवरेट क्वेश्चन आयन आयन कार्बाइड इक्विलिब्रियम डायग्राम, यू हैव टू प्रिपेयर इट. Most of the interviews, they will definitely ask questions in test papers on ion-ion carbon equilibrium diagrams. Metrology pe vernier caliper, micrometer, temperature measuring instruments, pressure measuring instruments, instrumentation mein bhi pressure measuring instruments pe sabse favorite questions aate hai, pressure gauge pe, right? Temperature gauges pe. Theory of machines and mechanisms, the questions can be asked on gears, the questions can be asked on cams. The questions can be asked on belt drives, chain drives. Hamara subject machine design. Questions can be asked on springs. Question can be asked on clutch couplings, brakes. Right? Production and manufacturing. Recently, there are some very nice technologies that have come. Right? EDM processes. There are so many processes. Grinding pe questions aa sakte hai.
मॉडर्न मैन्युफैक्चरिंग पे क्वेश्चंस आ सकते हैं, व्हाट आर द मॉडर्न टूल्स उस पे क्वेश्चंस आ सकते हैं। सबसे अच्छी बात ये है टेक्निकल टेस्ट की के एमसीक्यू क्वेश्चंस रहेंगे, चार ऑप्शंस दिए होंगे टेस्ट पेपर में और उसमें से आपको एक पे टिक मार्क करना है। सो फॉर टेक्निकल टेस्ट ऑल्सो यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड नाइसली। एक अच्छी सी बुक खरीद लो, अगर आप जाते हो बुक स्टोर पे गेट फॉर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, ये भी बुक आप परचेस कर लोगे, देन ऑल्सो इट इज ओके, यू विल बी प्रिपेयर्ड नाइसली। और अगर आप गेट की बुक नहीं परचेस करके कोई भी आर के जैन, आर के रजपूत, those books if you will purchase then also it is okay, right? Make sure you prepare nicely for your technical test, right? Guys, after that, if the interviewers, that panel thinks that even after technical test there are some very nice students have passed the exams, like there are some 100-150 students who are still passing the aptitude as well as the technical test, सो नेक्स्ट राउंड वो लोग रखेंगे जीडी का, ग्रुप डिस्कशन का, 10-10 पीपल्स इन वन ग्रुप एंड दे विल गिव यू वन रीसेंट हॉट बर्निंग टॉपिक। जैसे अभी का सबसे रीसेंट टॉपिक जो हम सबको परेशान करना है, दैट कोविड सिचुएशन, उस पर मे बी आपको एक क्वेश्चन दे देंगे, मे बी उस पर आपको एक क्वेश्चन दे देंगे एंड आपको उस पर डिस्कशन करने को बोलेंगे। वॉट यू शुड डू इन अ ग्रुप डिस्कशन and what you should not do in a group discussion is that usually it is seen that group discussion turns into a fish market, everyone wants to speak in between. So before the group discussion, the person who is going to start the group discussion will tell you that please behave properly in the group discussion, sabka turn aayega, I will point out whose turn is there, raise your hand and then speak, but still people don't listen. I'm sure every one of you would be watching Roadies. देखते हो ना सब लोग Roadies? Roadies का group discussion is the worst group discussion. Yes. Worst group discussion. सब लोग बीच में बात करेंगे, मना करने के बाद भी जोर जोर से चिल्लाएंगे, right? So don't rush into it. It is not a debate. It is a group discussion. Raise your hand. जब भी आपकी बारी आएगी तभी आप बोलो. And if you think that your turn did not come, then very politely in the end you also you can say that sir I wasn't answering, not just because I was not a, I'm not able to, but it's just that people have made this like it was very noisy, it was very clumsy, so can you give me a chance to speak. Agar aap politely baat karoge 100% the person will give you a chance. Don't keep on speaking in between, allow others to speak also. And that is the best way, because कहीं किसी ने कुछ गलत बोल दिया ना तो वो पॉइंट आप पिकअप करके उसको आप करेक्ट कर सकते हो नेक्स्ट टाइम हैंड रेज करके। डोंट बी एग्रेसिव, डोंट स्टैंड अप। आई हैव सीन मेनी पीपल स्टैंडिंग एंड जस्ट लाइक गिविंग सच अनयूजुअल बॉडी लैंग्वेजेस, डोंट डू दैट, ऑलवेज मेंटेन अ पॉजिटिव एटीट्यूड। कभी कभी ग्रुप डिस्कशन में अगर आपको ऐसा लगता है दैट द अदर पर्सन इज डूइंग वेरी नाइस, we always try to defend that person, and defending ke chakkar mein group discussion mein your negative attitude is displayed. Doesn't mind if he has given a good answer, you prepare quickly a nicer one in your mind, but don't try to defend someone, right? Have a strong voice whenever you are speaking, make sure that your voice is reaching to the person who is conducting the group discussion as well as to others, and always put a strong point and put that point sensibly. These are the rules of group discussion, guys. Group discussion should be done, it's a very nice exercise of a group discussion, right? Let's move to the fourth step, which is your technical interview. If you cleared the group discussion, the next round is going to be your technical interview, purely technical questions, one on one. The interviewer will sit in front of you, and now it is not a paper pen question answer format. Now the interviewer will be in front of you. He will be noting your body language. He will see whether your eye contact is there or not. Guys, whenever there is one-on-one interview, सबसे पहली चीज ध्यान में रखने की eye contact बनाना बहुत जरूरी है. Because if you are constantly looking down, if you are constantly looking somewhere else, then the person will definitely understand
दैट यू आर नॉट कॉन्फिडेंट, आपको इसका आंसर नहीं आ रहा है. अगर आपको कोई ऐसा क्वेश्चन आया जो आपको नहीं समझ में आ रहा है, देन डोंट फंबल, डोंट पैनिक, डोंट सी हियर एंड देयर. वेरी पोलाइटली यू कैन टेल द पर्सन, एक्सक्यूज मी मैम, जस्ट अ सेकेंड, लेट मी थिंक, आई नो दिस, बट समवेयर आई एम कंफ्यूज, लेट मी थिंक, आई गिव यू द आंसर श्योरली, गिव मी जस्ट वन सेकेंड, राइट. उस टाइम पे, ऐसा बोलने के टाइम पे आप लोग आंसर को रिकॉल करके आंसर दे सकते हो. गाइज, वन मोर थिंग आई विल टेल यू, हर बार इंग्लिश में ही आंसर देना जरूरी नहीं है. इफ यू फील सम क्वेश्चंस यू आर नॉट एबल टू गिव द आंसर इन इंग्लिश, देन यू कैन रिक्वेस्ट, मैम कैन आई स्पीक इन हिंदी, बिकॉज इट्स नॉट दैट माई इंग्लिश इज बैड, बट मे बी दिस आंसर आई विल बी एबल टू गिव नाइसली इन गुजराती. क्या मैं हिंदी, क्या मैं हिंदी में आंसर दे सकता हूँ मैम? ऐसा नहीं है कि मेरी इंग्लिश बहुत बुरी है, बट इसका आंसर शायद मैं हिंदी में अच्छे से दे सकता हूँ. आप लिंक्डइन पे चले जाओ, लिंक्डइन पे बीच में एक हैशटैग चला था गाइस, दैट नॉट जस्ट इंग्लिश फॉर इंटरव्यू, मींस नाउअडेज इंटरव्यूअर्स आर नॉट रिजिड, नॉट स्ट्रिंजेंट, कि आपको इसी में आंसर देना है. एंड इफ इनकेस द पर्सन सेज दैट नो यू विल हैव टू गिव द आंसर इन इंग्लिश, देन वेरी पोलाइटली टेल देम, ओके सॉरी सर, आई एम वेरी सॉरी, देन स्टार्ट गिविंग द आंसर्स इन इंग्लिश. देखो गाइज, इंग्लिश सबकी अच्छी नहीं होती है, इट्स ओके, बट इवन इफ योर इंग्लिश इज बैड, ट्राई टू करेक्ट इट, बट डोंट फंबल इन बिटवीन. इवन इफ योर इंग्लिश इज बैड, ट्राई टू गिव द आंसर, अटेम्प्ट द आंसर, डोंट सिट देयर, बी क्वाइट. के इंटरव्यूअर को पूछना पड़े, शैल आई मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या आपको इसका आंसर आता है, आर यू गोइंग टू गिव द आंसर, ऐसी सिचुएशन नहीं आनी चाहिए. एंड गाइज, टेक्निकल इंटरव्यू में डोंट वरी, दे आर नॉट गोइंग टू टेल यू दैट डिजाइन ऑफ शिप और डिजाइन एन एरोप्लेन, नो, वेरी इजी क्वेश्चंस आर आस्क्ड, दे आर जस्ट गोइंग टू चेक वेदर योर फेवरेट सब्जेक्ट एरिया यू आर प्रिपेयर्ड इन दैट और नॉट. सबसे पहले आपको यही पूछा जाएगा, विच इज योर फेवरेट एरिया इन योर मैकेनिकल इंजीनियरिंग, सपोज इट्स मशीन डिजाइन, देन दे विल आस्क यू वेरी सिंपल क्वेश्चन, वॉट इज मेंट बाय मॉड्यूल. गाइज, हु विल टेल मी वॉट इज मॉड्यूल? Pitch circle diameter divided by number of teeth. What are the modes of heat transfer? Who will tell me? Pichle semester mein hi tha heat transfer. What are the modes of heat transfer, guys? Conduction mode. Conduction, convection. Yes. Yes. Radiation. Radiation. Yes, correct. What is COP? Coefficient of pressure performance. Coefficient of performance. What is 1 TR of refrigeration? 1 ton of refrigeration. 1 ton of refrigeration. How is CNC programming done? With the help of G code, master cam. G codes, M codes, with the help of softwares, master cam. You can say that. What is enthalpy? What is entropy? Blah blah blah. So guys, there are going to be lot many easy questions. Don't think that always the tough questions will be asked to you. इसके साथ साथ स्किल बेस्ड क्वेश्चंस भी आएगा. अगर आपके रिज्यूमे में आपने लिखा है दैट आई हैव डन ऑटोकैड, देन दे विल आस्क यू वेरी सिंपल क्वेश्चन, कैन यू नेम 10 कमांड्स ऑफ ऑटोकैड? इज देयर एनीवन ओवर हियर हु इज गुड एट ऑटोकैड? हमारे यहां पे कोई है गाइस हु हैज डन ऑटोकैड? जस्ट रेज योर हैंड. एनीवन? इट्स ओके, कम ऑन, यू कैन गिव द आंसर, इवन इफ इट इज रॉन्ग डजंट मैटर. Anyone who has done AutoCAD, SolidWorks or CATIA, PROE? 9. Okay, roll number 84. Very good. Line, then circle. Line, square, rectangle, fillet, chamfer, fillet. Very good. आंसर. सो स्किल बेस्ड थिंग्स विल ऑल्सो बी आस्क्ड. यू हैव डन CATIA, PROE, देन मेक श्योर यू हैव डन लॉट ऑफ प्रैक्टिस अबाउट दोज सॉफ्टवेयर्स ऑल्सो. डोंट राइट डाउन एनीथिंग इन अ रिज्यूमे that you have not
prepared properly. Next, guys, resume और CV में क्या difference होता है? Guys, resume writing का एक seminar हो ही गया है, हमारे TNP cell ने करवाया था. So आगे जाके I am going to conduct one resume writing seminar, जहाँ पे I am going to tell you what to do and what not to do. But here I will tell you that in case resume और CV में आपको difference नहीं पता है, तो resume a very short form of detailed description about yourself. Short form, one or two pages का ही resume होता है. But your CV will be of either three or four pages, जिसमें every minute thing that you have done will be mentioned in a resume. Cover letter is usually for off-campus placements, जहाँ पे आप क्या करते हो, एक cover में आपके application और बाद में documents आप industry को post करते हो या send करते हो. That is a cover letter. So resume, cover letter, how to prepare portfolios, that also we will be doing in one of the sessions. But now I'm just telling you, be good with your resume. Your resume is your first impression. Guys, if your resume is not good enough, attractive enough, वहीं से आपका screening हो जाएगा. Right? And whatever is mentioned in the resume, everything should be known to you. आपने क्या लिखा है उसमें, उसके बारे में आपको पता ही होना चाहिए. कभी कभी इंटरव्यूअर जस्ट आपको बोल देगा व्हाट इज मेंट बाय दिस, आपने ये लिखा है इसका मतलब क्या है. एंड समटाइम्स स्टूडेंट फंबल्स बिकॉज ही डोंट नो व्हाट दैट इज. ऐसा ऐसी नौबत कभी नहीं आनी चाहिए. इट शुड नॉट हैपन एनी टाइम लाइक दिस. गाइस, गाइस, एम आई ऑडिबल टू एवरीवन? यस और नो? ग्रेट. नाउ लेट अस मूव अहेड गाइस टू the next and the main step, that is the HR interview. और यही के questions हमें थोड़ा बहुत परेशान करते हैं, right? So let us go to that. Common questions other than technical questions will be asked. Questions related to mechanical engineering will not be asked. Very very tricky questions, common questions will be posed to you, and आपको उसके answers देने. Sir, voice break. Sir, आपका voice बिल्कुल नहीं आ रहा है. Okay, just a second. हाँ, am I audible now guys? हाँ या ना? सब बीच बीच में ऐसा हेलो सर, मतलब आवाज नहीं आ रही है. हाँ, बीच बीच में शायद इंटरनेट कनेक्शन इज अनस्टेबल. कोई ऐप चालू तो बंद कर दो. हाँ, मे बी बिकॉज ऑफ दैट और मे बी समवन इज सिटिंग नियर मी एंड हिज कंप्यूटर इज ऑल्सो और हिज फोन इज ऑल्सो ऑन, इसलिए शायद मे बी इट्स हैपनिंग. Now I think I would be audible to all of you clearly. आवाज आ रही है ना guys? हाँ या ना? Yes, yes sir. Great. नहीं sir, वापस जा रहा है. Now what would be guys, थोड़ा lag भी होगा due to internet, some lag, voice lag would also happen, but आपको बाद में सुनाई देगा, right? Now सबसे पहला question interview में क्या पूछ सकते हैं आपको? Tell me about yourself. एंड जैसे ये क्वेश्चन पोज होता है ना, टेल मी अबाउट योर सेल्फ, यस, बंदा एकदम से स्टार्ट कर देता है. माई नेम इज दिस, माई फादर्स नेम इज दिस, माई मदर्स नेम इज दिस, माई फादर इज डूइंग दिस, माई मदर इज डूइंग दिस. नो, डोंट गो फॉर दैट रटा रटाया आंसर. वॉट इज सो स्पेशल अबाउट यू और टेल मी अबाउट योर सेल्फ. अगर ऐसा कोई आपको पूछता है, देन गिव अ डिफरेंट आंसर. सर, माई नेम इज दिस, आई एम अ नेटिव फ्रॉम this place, by language and culture I am a Gujarati, my father is so and so, my mother is a housewife, they make a good pair, and so I am so happy that I have had such parents. I have two siblings, I have one brother, sister, I have done my schooling from so and so institute, I did my higher education from so and so institute, I have passed these many semesters. Currently, my favorite area in mechanical engineering is this. ऐसा कुछ आपको आपके बारे में बोलना है. Sir, by passion I am a go-getter. I have decided that this is going to be a goal in my life. But आप जो भी बोलते हो guys, आपको sure रहना है that you are saying something जिसके बाद उससे related ही question आने वाला है. So what I am trying to tell you is that guys, usual रटा रटाया answer कभी मत बोलना.
ट्राई टू गिव आंसर्स विच आर अ लिटिल बिट डिफरेंट, और उनको आपके बारे में सुन के थोड़ा अच्छा लगे, आगे और सुनने की उनको इच्छा हो. सपोज इफ यू आर गोइंग टू से दैट सर आई एम अ वेरी पैशनेट पर्सन विथ डिजाइन and I have so much worked with design that it has been my dream to work in a company like yours. अब आप सोचो आपने क्या किया पता है, बात बात में उनकी तारीफ कर दी आपने, right? So tell me about your self question था, but आपने answer को मोड़ दिया company के लिए, उनकी तारीफ आपने कर दी. So this should be the way of giving the answers. Don't give such usual answers which are there. Guys, is it clear? Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Great. Next question. Why did you pick our company? Now see guys, this is a very tricky question. आप पे उन लोगों ने एक सीधा बॉम्ब फोड़ दिया. हमारी कंपनी क्यों आपने पिक की? So what they are exactly want to know is that they want to know if you have a plan and why their company fits into a plan. क्या आपने कोई प्लान बनाया है सच में? और उनकी कंपनी कैसे फ्लिट हो रही है, राइट? तो व्हाट यू शुड डू इज दैट, सबसे पहले तो अगर आपने कंपनी के बारे में कोई रिसर्च ही नहीं किया है गूगल पे, तो आपको कुछ भी नहीं पता होगा कंपनी के बारे में. पर आपने अच्छे से गूगल सर्च किया है कंपनी के बारे में, कंपनी कैसे प्रोडक्ट्स बना रही है, व्हाट इज द कंपनी इनटू, इज इट इनटू एक्सपोर्ट इंपोर्ट, इट इज मैन्युफैक्चरिंग समथिंग और नॉट, व्हाट आर द राइवल्स, हु आर द राइवल्स ऑफ द कंपनी, अगर ये सब आपको पता होगा ना गाइज, देन यू विल श्योरली बी एबल टू कनेक्ट विथ योर करियर गोल्स. आप इसका आंसर कैसे देख सकते हो पता है? आप इसको ऐसा बोल सकते हो, सिंस सर योर कंपनी इज इनटू मैन्युफैक्चरिंग एंड डिजाइन ऑफ मैकेनिकल कंपोनेंट्स, दीज टू आर माय फेवरेट एरिया ऑफ इंटरेस्ट, आई ऑलवेज वॉन्टेड टू वर्क विद अ कंपनी हु इज गुड एट डिजाइन, हु इज परफॉर्मिंग सम वर्क इन डिजाइन. And that's why I have picked up and I have chosen your company. It is going to fulfill my future goals. आपको उनको विश्वास दिलाना है कि कॉलेज में ये कंपनी आई है इसलिए मैं ये कंपनी में ही बैठ रहा हूं, ऐसा नहीं है. This is a company which fits into your plan. आपका जो गोल है उसके साथ ये कंपनी मैच जरूर कर रही है. And that's why you are picking the company. Guys, is it clear? Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. Yes, great. Going on to the next question. How do you know that you will fit in? आपको कैसे पता कि आप हमारी कंपनी में फिट हो जाओगे और यही आपकी ड्रीम जॉब है? So guys, they want to ensure that you are a good team player. क्या आप ट्रिकी questions के आंसर दे सकते हो? क्या आप टीम में काम कर सकते हो? Will you fit smoothly in their work? So आप इसका आंसर कैसे दे सकते हो पता है? आपका कोई कॉलेज का प्रोजेक्ट का काम या फिर सेमिनार का काम या फिर टेक फेस्ट में आपने ग्रुप में पार्टिसिपेट किया होगा, सो यू कैन गिव वन एग्जांपल ऑफ अ हिस्ट्री और अ पास्ट. आप ऐसा बोल सकते हो दैट सर व्हाइल आई वाज इन माय कॉलेज इयर्स आई वाज इन माय प्रोजेक्ट वेयर फाइव पीपल टुगेदर वी हैड वर्क्ड इन अ टीम एंड दोज team building skills are there in me. I am a very good team player. I can work nicely with a team. I don't usually get affected by team work. आप ऐसा बोल सकते हो. You can also say something that impresses. आप बोल सकते हो sir my career goal is something where I always will have to work with a team. So this company is such where I understand that I have to deal with other team players. So I'm 100% sure that I will fit in. ऐसे answers आपको देना है, आपको उनको विश्वास दिलाना है that you can cope up with different situations. Suddenly आपको कहीं और जगह दे दी तो आप वो कर सकते हो. आपको बहुत ही rudely कोई पूछ सकता है, Have you received other offers? क्या आपके पास और भी कोई offers है? इससे पहले कोई company आ गई है जिसमें आपको कोई offer मिल चुका है? ऐसा question भी आपको पूछ सकते हैं. They want to know whether you are applying everywhere. आप हर दूसरी कंपनी में अप्लाई कर देते हो और you are focused. आपके एरिया ऑफ इंटरेस्ट में ही आप, हो सकता है आप सारी कंपनीज में अप्लाई करते हो और करना ही चाहिए. It's not an issue. पर आपको उनको ये बताना है, आपको उनको ये विश्वास दिलाना है that no, you are not applying into every other company. तो आप क्या आंसर दे सकते हो?
यू कैन टेल देम दैट यू कैन ऑलवेज टेल देम दैट सर मैम ऑफर्स वुड बी देयर बट आई एम वेटिंग फॉर द बेस्ट ऑफर एंड ऑनेस्टली आई हैवंट रिसीव्ड द ऑफर विच फिट्स माई स्किल्स एंड विच लीन्स विथ माई गोल. मेरा जो गोल है उससे रिलेटेड ऑफर मुझे नहीं आया है. एंड अभी जब जब जैसे जैसे मैं अभी ये इंटरव्यू प्रोसेस से पास हो रहा हूं मुझे पता चल रहा है कि ये कंपनी की जो जॉब ऑफर है इट इज क्लियरली इंडिकेटिंग एंड रिलेटिंग टू माई गोल्स माई एम्स ऑफ माई लाइफ. तो आपको उनको विश्वास दिलाना है कि आपकी कंपनी का ऑफर जो है वो बहुत अच्छा ऑफर है. मैं इंग्लिश में बोल रहा हूं, अगर आप हिंदी में भी बोलो तो भी इट्स ओके गाइज. लैंग्वेज इज नॉट अ बैरियर. सिर्फ इंग्लिश वाला या कोई अच्छी लैंग्वेज बोलने वाला ही सिलेक्ट होता है ऐसा नहीं है. बट आप जो भी बोलो बी प्रिपेयर्ड विथ योर आंसर्स. आपको आपका मॉक इंटरव्यू करना है, आपके पास आपका मोबाइल फोन है, रिकॉर्डिंग पे रख दो, आईने के सामने खड़े हो जाओ, खुद को क्वेश्चन पूछ के या फिर आपके फ्रेंड की हेल्प लो, फ्रेंड क्वेश्चन पूछेगा और रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर दो. सी वेयर यू आर फंबलिंग, कहां कहां बीच में आप अटक रहे हो, वेयर आर द प्लेसेस वेयर यू आर अंडर कॉन्फिडेंट. ये एक्सरसाइज जरूर करनी चाहिए गाइस. आईने के सामने खड़े हो जाओ एंड रिहर्स करो. रिहर्सिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट. प्रैक्टिसिंग इंटरव्यूज इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. शायद अभी किसी को हंसी आ रही होगी ये सर क्या बोल रहे हैं, बट ऑनेस्टली आई एम टेलिंग यू बिफोर एवरी लेक्चर्स ऑफ माइंड आई डेफिनेटली गो थ्रू व्हाट आई एम गोइंग टू मेक यू स्टडी. मैं क्या क्या पढ़ाने वाला हूँ आई जस्ट गो थ्रू इट, आई रिहर्स माई सेल्फ. क्योंकि वेन एवर आई एम गोइंग टू मेक यू स्टडी आई मेक श्योर दैट आई डोंट फंबल समवेयर, आई मेक श्योर दैट आई डोंट मिस आउट सम इंफॉर्मेशन दैट आई वॉन्ट टू गिव यू. सो वैसे इंटरव्यूज अगर आपने 10-12 बार आपका इंटरव्यू रिकॉर्ड करके 2-3 बार सुन लिया ना गाइज 100% आपकी गलती खुद निकाल पाओगे. राइट, गोइंग ऑन टू द नेक्स्ट कॉमन क्वेश्चन विच विल बी आस्क टू यू. हर एक इंटरव्यू का ये फेवरेट क्वेश्चन है गाइज. यस और नो गाइज, आपको सबको मेरी आवाज, आई हैड अ फोन कॉल, अभी मेरी आवाज आ रही है गाइज, हाँ या ना? यस सर. ग्रेट. सबसे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्हाट इज योर ग्रेटेस्ट वीकनेस. देखो गाइज, वी ऑल आर वीक, हम सब में वीकनेस है 100%. जो इंटरव्यू लेने वाला होगा ना उसमें भी वीकनेस तो है ही, बट सिंस वो इंटरव्यू ले रहा है वो दे नहीं रहा है तो वो नहीं बताएगा उसकी वीकनेस क्या है. बट सिंस ही इज गोइंग टू आस्क यू, सो यू हैव टू वेरी स्मार्टली गिव एन आंसर. आपको आपकी वीकनेस ऐसे बतानी है जैसे वो आपकी ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ है. तो आप आंसर क्या दे सकते हो, सपोज आपको ऐसा, आप ऐसा बोल सकते हो दैट सर समटाइम्स व्हेन आई एम ओवरलोडेड विथ वर्क I sometimes get affected, but then again I remind myself that okay, I'm not sticking with my plans, my schedules that I had prepared. मैंने जो पहले मेरा schedule plan किया था उसके हिसाब से मैं नहीं जा रहा हूँ, इसलिए ये overload बढ़ता है and then again I cope up with it. तो आपने क्या किया, आपने आपकी weakness बता दी, बाद में उसको ढक दिया answer से और आपने बोल दिया कि ये मेरी strength भी है, मैं अपनी weakness को strength में convert कर सकता हूँ. Never say कि सर आई एम वीक इन इंग्लिश, आई एम वीक इन कम्युनिकेशन. अगर आप वीक भी हो और आपको वो आंसर देना है तो आप ऐसा बोल सकते हो दैट सर समटाइम्स आई फील आई एम वीक इन कम्युनिकेशन, बट देन आई हैव स्टार्टेड रीडिंग न्यूज़पेपर्स, देन आई हैव स्टार्टेड माय कम्युनिकेशन क्लासेस, आई दिस दैट. ऐसा बोल के आप जो वीकनेस है आपको उसको बाद में ढक देना है. यू ऑलवेज हैव टू गिव अ स्मार्ट आंसर, नेवर टेल देम दैट आई एम वीक. Suppose if you give an answer that sometimes in a team, I feel that I am pressurized. But then, sir, I believe that working under the pressure is my biggest asset. Whenever there is a pressure, I start thinking, like my thinking ability is growing and then only I'm able to perform. So, आपने क्या किया? आपकी weakness बता दी और बाद में आपने उसी weakness को pressure, stress, उसी वीकनेस को आपने आपकी ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ के हिसाब से बता दिया. आर यू ऑल गाइज अंडरस्टैंडिंग, यस और नो? यस सर. सो दिस इज अ वेरी ट्रिकी क्वेश्चन एंड इट विल ऑलवेज बी आस्क्ड इन एन इंटरव्यू. कोई भी इंटरव्यू ऐसा नहीं होगा जिसमें आपको ये क्वेश्चन नहीं आएगा, वीकनेस क्या ये तो पूछेंगे. तो आप ऐसा भी स्टार्ट करते हो, कर सकते हो,
sir, everyone has a weakness, but my weakness is this, but sir, ऐसा करके आप उसको आपको उसको ढक देंगे. ऐसा अगर आपने if you are not defending yourself and you are just telling communication, तो फिर they will next question will be then have you worked on your communication? आपने अपनी आपकी weakness बता दी, I'm not good in team. तो have you worked on team working? अगर ऐसा भी कोई इसके बाद questions आता है तो आप बोल सकते हो yes sir. आप आपका कोई history का answer दे सकते हो, past का, sir I had worked in project. Lot many people were there in team. We had been working in the team building exercises. आपको हमेशा एक good answer present करना है. Guys, are you all okay with this? Yes or no? Yes sir. Yes sir. Guess करो इसके बाद कौन सा question आएगा? अगर weakness का question आया है, तो इसके बाद कौन सा question आ सकता है? Strength. Obviously, what is your strength? Obviously strength. Guys, आपको SWOT के बारे में पता है? SWOT. SWOT. अगर नहीं पता है, नहीं पता है तो पता कर लो. S का मतलब है स्ट्रेंथ, W का मतलब है वीकनेस, O का मतलब है अपॉर्चुनिटीज एंड T का मतलब है थ्रेट्स. SWOT एनालिसिस, गूगल पे जाओ एंड टाइप करो SWOT एनालिसिस. गूगल पे जाओ और टाइप करो SWOT एनालिसिस एक्सरसाइजेस. बहुत सारी एक्सरसाइजेस अवेलेबल है, वो एक्सरसाइजेस कर लो, आपको आपके स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स के बारे में पता चल जाए. सो यूजुअली ये चार क्वेश्चंस तो आएंगे ही. व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स, व्हाट आर योर वीकनेसेस, व्हाट आर योर अपॉर्चुनिटीज, व्हाट आर योर थ्रेट्स, आप बोल सकते हो. सबसे अच्छी जो आपकी स्ट्रेंथ है वो तो आपको फ्लॉन्ट करनी ही है. आपके रिज्यूमे में से पॉइंट आउट करके बोल सकते हो सर आई एम वेरी गुड एट केटिया, आई एम वेरी गुड एट डिजाइनिंग, आई एम वेरी गुड विथ ऑटो कैड. इफ यू आर वेरी गुड with or you have done some very nice internship, तो आप वो भी बोल सकते हो. अगर आपकी मैथ एबिलिटी बहुत अच्छी है वो भी आप बोल सकते हो. अगर आपका सबसे फेवरेट सब्जेक्ट है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस, तो आप वो भी बोल सकते हो. सो आई एम वेरी गुड इन द सब्जेक्ट्स लाइक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस. सो इफ आई एम पुट इन अ प्रोडक्शन डिपार्टमेंट एंड आई हैव टू हैंडल वन लाइन, टोटल प्रोडक्शन लाइन, देन आई एम श्योर आई विल बी एबल टू हैंडल. सो जरूरी नहीं है कि जो टेक्निकल स्ट्रेंथ है वो आप ना बोलो. आपकी जो बिगेस्ट स्ट्रेंथ है वो तो आपको फ्लॉन्ट करनी ही है. यू हैव टू फ्लॉन्ट योर बिगेस्ट स्ट्रेंथ एंड दैट इज वेयर द इंटरव्यूअर विल बिलीव दैट ओके यू हैव अ वेरी नाइस स्ट्रेंथ एंड यू शुड बी हायर्ड इनटू एन ऑर्गेनाइजेशन. राइट, सपोज इफ आई एम आस्किंग यू व्हाट इज योर ग्रेटेस्ट स्ट्रेंथ, क्या बोलोगे तुम लोग? हु विल आंसर? कम ऑन, लाइक आई सेड दिस इज नॉट एन इंटरव्यू, डोंट वरी, इवन इफ यू गिव एन अनयूजुअल आंसर इट्स ओके, आई वॉन्ट समवन टू अटेम्प्ट. चलो मैं तुमको पूछता हूं, what is your greatest strength? कौन बोलेगा? Come on. I can handle any situation in any circumstances. Very good. I can handle any situation in any circumstances. आप ऐसा बोल सकते हो, this is my strength. फिर अगर आपको ऐसा पूछा कि कोई आप ऐसा past का कोई ऐसा बोल सकते हो कि ऐसा situation आई थी और आपने handle की? Sorry. That I can handle any situation in any so. They might test this ability, na? हाँ, वही तो मैं बोल रहा हूँ. हाँ, तो तभी मेरा क्वेश्चन आया ना कि आपको फिर आगे क्या पूछेंगे? आप ऐसा कोई बताओ कि any situation in any, I can handle any situation in any condition या stress. आप उसका एक example दो. अगर आपने ऐसा बोल भी दिया तो आप एक example दो. That sir, when I was doing my project, like we were very much behind in our project. The deadlines had been crossed. The faculties were telling us that you have to cope up. We were stuck in one of the problems in design and we were not getting answers. Then we had to work in a team. Constantly, every one of us were visiting libraries. We were visiting manufacturers to find out the solution of the problem. So, sir, that was a very tricky situation and we handled that situation very nicely. That's why I have given this answer. Aap aisa answer uska de sakte ho. So, agar sir, aur hum ye हाँ, हम ये भी बोल सकते हैं कि I can only perform my highest in under pressure situations. हाँ, बिल्कुल आप ऐसा under pressure situations. हाँ, देखो आपने आपकी weakness को आपकी strength बना दिया. आप ऐसा बोल सकते हो कि sir I can perform very nicely under pressure. I can perform nicely under stress. Sir my greatest strength is that I can handle stress. आप ऐसा भी बोल सकते हो. लेकिन don't think that they won't pose the next question. How? Can you give an example? वो पूछेंगे ही. आपको ready रहना है
कि एक आंसर के साथ, इसलिए मैं बोल रहा हूं गाइस मोबाइल फोन ऑन करो, फ्रेंड्स के साथ एक सैंपल इंटरव्यू बनाओ, राइट, वीडियो को कॉन्स्टेंटली देखते जाओ आपने क्या आंसर दिया है, क्योंकि आप कितना भी रिहर्सिंग करके जाओगे इंस्टेंटली आप क्या आंसर देने वाले हो यू नेवर नो, बट इफ यू हैव रिहर्स्ड नाइसली एटलीस्ट यू विल बी कूल एंड काम एंड यू विल बी गिव, यू विल बी एबल टू गिव अ नाइसर आंसर, एटलीस्ट अ नाइस आंसर टू देम. इज इट क्लियर गाइस? हाँ या ना? यस सर. यस सर. हाँ बोलो, किसी को कुछ पूछना है तो बोलो. Yes sir, sir, can we reply this answer in such a way that that right now maybe I am not knowing the solution for the problem which you are asking, but I have the strength to find the solution for it. Yes, yeah, yeah, you can say that. I do have strength. Like currently, maybe this is not the problem I would be able to solve, but I am sure I can work upon it, and I do have strengths that I will be able to solve the problem. आप ऐसा डेफिनेटली बोल सकते हो. इससे क्या होता है, आप आपका आप अंडर कॉन्फिडेंट हो ये नहीं पता चलता है, बट इससे ये पता चलता है कि कोई भी सिचुएशन अगर आगे आई ट्रिकी सिचुएशन तो आप टाइम लेके उसको सॉल्व तो कर ही दोगे, इससे ये पता चलता है. गाइस बॉडी लैंग्वेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है. आप जब भी एंटर करते हो कैबिन में डू आस्क परमिशन. अंदर धड़ाम से कभी कभी क्या होता है, हम खुशी में धड़ाम से दरवाजा ऐसा कर देते हैं और फिर अंदर एंटर हो जाते हैं. बी काम, डू आस्क फॉर अ परमिशन. और फिर देखो पांच लोग पैनल में होंगे तो कुछ लोग क्या करते पता है, गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग सर, गुड मॉर्निंग मैम. ऐसा नहीं बोलने की जरूरत है. यू कैन से गुड मॉर्निंग टू ईच एंड एवरी वन सिटिंग इन द पैनल. आप ऐसा बोल सकते हो. बट अगर आपने सबको गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग बोला तो इट इज टाइम कंज्यूमिंग एंड इट विल ऑल्सो साउंड अ लिटिल बिट ऑकवर्ड ऑल्सो. वंस यू हैव ग्रीटेड, सीधी चेयर लेके बैठ नहीं जाना है आपको. आस्क फॉर द परमिशन, मे आई सिट मैम, या फिर वो ही खुद सामने से बोलते हैं तो यू कैन सिट, बट विदाउट परमिशन नेवर सिट. बैठ के, बैठने के बाद झुक के नहीं बैठना है. आपके हाथ टेबल पे ऐसे हिला के फिर ऐसे, डोंट मेक नॉइजेस विथ योर फिंगर्स, नेवर डू दैट. आई हैव सीन पीपल डूइंग दिस, मे बी आउट ऑफ नर्वसनेस और मे बी दे आर नॉट नोइंग दैट वॉट दे आर डूइंग इट, राइट. सो वंस यू सिट, आई कॉन्टैक्ट बना के रखना बहुत जरूरी है. जिसने क्वेश्चन पूछा है उसकी आंख में आंख डाल के बात करनी है. अगर आप झुक के बोलोगे, आजू बाजू देखोगे तो उनको पता चल जाएगा आपकी बॉडी लैंग्वेज से कि आपको नहीं आता है. फंबलिंग क्या होता है, एक मिनट, डोंट से दैट. अगर आपको ऐसा लगता है यू आर फंबलिंग और पैनिकिंग, बहुत ही पोलाइटली यू कैन से जस्ट अ सेकेंड सर, जस्ट अ सेकेंड मैम, लेट मी थिंक, आई विल गिव यू द आंसर. आपको ऐसा पोलाइटली उनको आंसर देना है. फंबलिंग हो सकता है बट ये फंबलिंग डेफिनेटली निकल जाएगी अगर आपने इंटरव्यूज को रिहर्स किया होगा आपके घर पे. लाइक आई सेड, टेल योर फ्रेंड्स कि चलो आज हमारे इंटरव्यू की प्रैक्टिस करते हैं. वीडियो उतारो, खुद का वीडियो शूट करो, कहाँ पे आपकी गलती हो रही है वो देखो, एंड उसके बाद आप उस पे वर्कआउट करना स्टार्ट करो. आपका फंबलिंग 100% निकल जाएगा. आपने देखा होगा आपके वाइवाज में भी आपका फंबलिंग होता है. फंबलिंग कब होता है, जब आपको पता लगा कि ये क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं आता है. क्वेश्चन का आंसर नहीं आना इज नॉट अ क्राइम. यू कैन वेरी पोलाइटली से मैम आई एम सॉरी, आई हैव नॉट, आई थिंक आई डोंट नो द आंसर फॉर दिस. ऐसा पोलाइटली बोल सकते हो. पास तो कभी मत बोलना, आई हैव सीन स्टूडेंट सेइंग पास, ऐसा कभी मत बोलना. Don't say anything unusual that I don't know this. Very politely you can say, I'm sorry ma'am, I'm sorry sir, I think I'm not able to give the answer to this. Zaruri nahi hai question jo pose kiye sabke sabke answer aapko aayenge. Technical questions ke to bahut sare aise questions honge jiske answer aapko na aaye. Ho sakta hai aap machine design mein bahut acche ho par thermal related koi aisa question pooch liya jo aapko nahi aata hai. So you can say yes. Roll number 21 has raised a hand. Yes, sir. ये जो भी पैरा लिंग्विस्टिक्स की आपने बात की, बॉडी मूवमेंट एंड पोस्चर एंड एवरी, तो इसमें एक मेरा क्वेश्चन था कि आई हैव सीन मेनी इंटरव्यूज, आईएएस इंटरव्यूज ऑन यूट्यूब, दे डोंट गिव देयर आंसर विद जेस्चर्स, लाइक हैंड मूवमेंट उनकी बहुत ही कम रहती है और बहुत ही सोफिस्टिकेटेड आंसर.
तो हमें भी क्या हमारे इंटरव्यू में हैंड जेस्चर और ये सब बहुत ही लिमिटेड रखना चाहिए या ज्यादा रखना चाहिए, किस लेवल तक रखे? लिमिटेड बट हैंड जेस्चर्स जरूर करो, राइट? फॉर एग्जांपल आपको कुछ ऐसा लगता है ना कि आपके रिज्यूमे पे आप आपकी स्ट्रेंथ दिखा सकते हो, देन पॉइंट आउट लाइक यू कैन से मैम सी दिस इज माय बिगेस्ट स्ट्रेंथ, आई एम सो प्राउड ऑफ दिस स्ट्रेंथ, आई एम गुड, आई एम हैप्पी दैट दिस इज वन ऑफ माय स्ट्रेंथ, आप ऐसा बोल सकते हो. हैंड जेस्चर्स, बॉडी लैंग्वेज, आई कॉन्टैक्ट सिर्फ एक से ही करके रखोगे ना देन इट वुड साउंड वेरी अनयूजुअल. इमेजिन करो आई एम सॉरी मे बी वापस बीच में शायद आवाज चली गई होगी, मुझे फोन कॉल आया था गाइज. आई अगेन स्टार्ट. सो वेर वॉज आई, मैं क्या बोल रहा था? हैंड जेस्चर सर, हैंड जेस्चर. हाँ, हैंड जेस्टर्स. सी गाइज, अगर हैंड जेस्टर्स के साथ साथ हो सकता है आपने कभी कभी आपको ऐसा लग रहा है ना कि ज्यादा हैंड जेस्टर्स हो रहे, देन यू कैन वेरी नाइसली पुट टू हैंड एंड पुट इट ऑन द डेस्क ऑन योर पोर्टफोलियो योर जो भी है उसके पास. कभी भी आप अपने गुजराती में कहिए ना अदब वाली ने तो क्यारे इंटरव्यू में नहीं बेसवान, राइट? डोंट लीन बैकवर्ड्स, चेयर पे ऐसे बैकवर्ड लीन होके कभी बैठना नहीं चाहिए. ये सारे जेस्टर्स और पॉस्चर्स आपको प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, राइट? डोंट लीन बैकवर्ड्स, राइट? या फिर ऐसे कुर्सी पे हाथ बाजू में रख के ऐसा कभी नहीं बैठ. पुट अ प्रैक्टिस अ जेस्टर, कोई भी एक जेस्टर आपको ऐसा लग रहा है जिसमें आई लुक गुड, राइट? जैसे हाथ सामने पोर्टफोलियो पे रख के आप बैठ गए, दैट इज अ वेरी नाइस जेस्टर, तो उसी जेस्टर को आप वो करके रखो टिल द एंड, मेंटेन टिल द एंड. आई कॉन्टैक्ट के बारे में बोल रहा था मैं. इमेजिन मैं आपका इंटरव्यूअर हूं और मैंने आपको बोला आई कॉन्टैक्ट करो, तो ऐसा नहीं कि आई एम सॉरी अगेन, मे बी शायद मेरी आवाज चली गई होगी. एम आई ऑडिबल टू एवरी वन गाइज? Am I audible to everyone? Yes. Yes. So guys, DND पे डाल लो ना. हाँ अभी वो नहीं, मेरा नेटवर्क भी उसी से चल रहा है अभी. I'm not with the Wi-Fi or something, इसलिए शायद. But see, I was telling you guys, imagine एक के साथ ही आप eye contact करके रखो, तो सामने वाला interviewer will also be a little bit, you know, hesitate. He will also hesitate that why he only looking at me only. So आपको कैसे eye contact रखना है जब आप एक से बात कर रहे हो, थोड़ा आपका सिर घुमाओ, दूसरे इंटरव्यूअर के सामने देखो, तीसरे इंटरव्यूअर के सामने देखो. इफ अगर एक ही इंटरव्यूअर है तो यू कैन प्रैक्टिस दैट फॉर अ फ्यू सेकेंड्स, लुक एट हिम फॉर फ्यू सेकेंड्स, लुक डाउन एट योर रिज्यूमे फॉर फ्यू सेकेंड्स, यू कैन लिटिल बिट मूव योर पोर्टफोलियो, अगेन मेंटेन एन आई कॉन्टैक्ट. तो गाइज ये सारे रिहर्सिंग की प्रैक्टिस है, आप अपने इंटरव्यूज के रिहर्स करो ऐसे कि जैसे आपको आप कॉन्फिडेंट हो दैट इन इंटरव्यू व्हेन आई विल गो आई एम गोइंग टू लाइक आई एम गोइंग टू परफॉर्म नाइसली. वो सी देयर इज अ वेरी नाइस सेइंग गाइस, प्रैक्टिस. गाइस एम आई ऑडिबल? शायद मीटिंग चली गई थी गाइस, राइट? आई विल अगेन शेयर द स्क्रीन विथ यू एंड आई विल अगेन स्टार्ट. But guys, I have to make two phone calls, two very important phone calls. Just give me 2 seconds and I will be back. Please chale mat jana guys. Hum logo ko hamara video on karke pictures lene hai, one-on-one interviews bhi karne hai. So it's going to be a very nice exercise. Kindly sit back, hold yourself. Just give me 2 seconds, I'll be back. Okay?
Hello. Hello, guys. Am I audible? Yes, sir. Yeah. Yes, sir. Fine. Yes, sir. Fine. So, guys, I was telling you. Let us go to the point again. मैं जो शेयर कर रहा था आप लोगों के साथ वहीं पे चलते हैं। I think स्क्रीन पे सबको दिख रहा है ना? Is the screen visible? Yes or no? Guys, someone just say yes or no. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Great. Now, next question probably आपको क्या पूछ सकते हैं? How will your greatest strength help you perform? देखो उसी से related greatest strength आ गया। उसके बाद उन्होंने उसी से related question पूछ लिया कि आप हमारी company में आपकी strength कितनी काम की है या काम की नहीं है। So guys, you can clearly tell them. Guys, screen दिख रही है ना सबको? ये question number 7 दिख रहा है ना? Okay. Yes sir. Yes sir. So guys, you can tell them. Suppose आपने आपकी greatest strength बताई है that I am a good team player. Or you can say that I am good, very good with my math. I am very good with my design. Suppose आपने ऐसा बोल दिया था, sir, I have a very good design ability. I am very good with drawings, flowcharts, pictures. So you can say that, ma'am, this industry, as far as I have done the research on your company or industry, I understood that this strength correctly leans with the job profile that is available in your company. मतलब आप ऐसा बोल सकते हो कि जो मेरी strength है, वो आपकी जो job profile है, उसके साथ match हो रही है. So that's why मेरी जो strengths है, वो definitely आपकी company में utilize होगी. आपको विश्वास दिलाना है उनको that yes, your strength is an asset for that company or industry. क्योंकि वो लोग यही सोच रहे कि आपकी स्ट्रेंथ है तो सही, पर क्या हमें वो काम में लगेगी या नहीं, तो आपको उनको उस चीज का विश्वास दिलाना. इज इट क्लियर गाइज? यस और नो? यस सर. नेक्स्ट क्वेश्चन इज दैट हाउ वुड यू डिस्क्राइब योरसेल्फ? देखो गाइज, मैंने पहले ही बोला था, हाउ वुड यू डिस्क्राइब बाय योरसेल्फ में लोग धड़ाम से बोल देते, सर माई नेम इज दिस, माई फादर्स नेम इज दिस, माई मदर्स नेम इज दिस, माई मदर इज अ हाउसवाइफ, माई सिस्टर इज स्टडिंग, माई इज दिस, माई दैट. थोड़ा आंसर को अलग करके बोलना है आपको. डिस्क्राइब योर सेल्फ में आप ऐसा बोल सकते हो, मैम, सर, आई एम इंजीनियर बाय प्रोफेशन एंड ट्रूली बाय हार्ट. आई ऑलवेज वॉन्टेड टू परस्यू इंजीनियरिंग, दैट वॉज माई ड्रीम. आई हैव अ ड्रीम जॉब टू वर्क एज अ डिजाइन इंजीनियर, मे बी इन अ स्मॉल कंपनी और बिग कंपनी, इट डजेंट मैटर, बट आई ऑलवेज वॉन्टेड टू बिकम अ डिजाइन इंजीनियर. I have done schooling from so and so institute. I have done my higher education from so and so institute. That institute helped me fulfill my dream. And my father, my mother have always supported me. Fir batao, my father is this by profession. He's currently working here and here. My mother is an housewife. But I think being a housewife is the toughest job. आपको एलाबरेट करना है. ऐसा नहीं मम्मी ये, पप्पा ये, भाई ये, बहन ये, खत्म. फिर उनको तुरंत आपको और क्वेश्चन पूछना पड़ेगा. बट आपने एक क्वेश्चन को अगर अच्छे से एलाबरेट करके बोला, तो आप कंज्यूम करोगे मीटिंग के टाइम को भी, एंड दे विल ऑल्सो अंडरस्टैंड दैट ओके यू आर स्पीकिंग. आपकी कम्युनिकेशन, मैंने बोला है हिंदी इंग्लिश जरूरी नहीं है, सिर्फ इंग्लिश में ही बोलना जरूरी नहीं. अगर आप हिंदी में भी उन्होंने परमिशन दी, तो आप बोल सकते हो दैट मैम, सर, मेरे पापा जो है उनकी इंजीनियरिंग की कंपनी है, तो उनको देख के मैंने काफी कुछ सीखा है, मेरा भी यही ड्रीम था, आई शुड बिकम लाइक हिम. या फिर आप बोल सकते हो, आई ऑलवेज वॉन्ट टू परस्यू समथिंग दैट इज डिफरेंट फ्रॉम वॉट माई मैम, मॉम एंड डैड इज डूइंग. गाइज, ये बोलने की एबिलिटी आप में कब आएगी पता है? जब आप रियर्स करोगे. सो अगेन आई एम स्टिक कंटिन्यूसली टेलिंग यू वन एंड द सेम थिंग. आपके इंटरव्यूज रिहर्स करो कंटिन्यूसली, वीडियोस देखो यूट्यूब पे इंटरव्यूज के, कैसे कैसे इंटरव्यूज क्रैक होते हैं, और आपको उस पे काम करना है. इट्स जस्ट लाइक मशीन डिजाइन, नहीं आता है तो सीखना पड़ेगा. पीएचडी डिजाइन डेटा बुक कैसे यूज करनी है, नहीं आती है तो सीखनी पड़ेगी. इंटरव्यू देना नहीं आता है तो पहली बार है, दूसरी बार है, तीसरी बार है, अगेन वही गलती रिपीट हो रही है, इसलिए हम लोग रिजेक्ट हो रहे हैं. Right. Also, one more thing I will tell you. My first interview,
I was late, which is not a good habit, guys. मेरे पहले ही इंटरव्यू में मैं लेट हो गया था. मेरी गलती नहीं थी. I had to catch a bus and go to the interview venue. But I'm very honestly telling you, मेरा पहला इंटरव्यू बहुत खराब गया था क्योंकि मैं लेट था. मेरा रिहर्सिंग ठीक से नहीं हुआ था. मैंने प्रैक्टिस ही नहीं किया था मेरा इंटरव्यू, इसलिए आई वॉज वेरी वेरी बैड इन माई फर्स्ट इंटरव्यू. सो मेक श्योर यू आर प्रैक्टिसिंग योर इंटरव्यू. देखो ये डायग्राम में दिखाया ही है, इफ समवन इज प्रैक्टिसिंग, प्रैक्टिस इन फ्रंट ऑफ टू और थ्री पीपल, दो तीन लोगों के ओपिनियंस लो अबाउट योर इंटरव्यू, देन यू विल गेट एन आइडिया दैट ओके यू शुड वर्क लाइक दिस. गाइज नेक्स्ट क्वेश्चन इज अबाउट योर प्रोजेक्ट एंड इंटर्नशिप. अगर आपने कोई इंटर्नशिप नहीं कर रही है, दैट इज अ जीरो थिंग. सिर्फ आपने पढ़ाई की है ऐसा नहीं चलेगा. एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, को करिकुलर एक्टिविटीज में पार्ट लेना बहुत जरूरी है. आई थिंक शायद बीच में नेटवर्क खराब था. इंटर्नशिप्स हम लोग क्यों कंटिन्यूसली आपको बोलते रहते हैं इंटर्नशिप्स करो. अगर आपका रिज्यूमे बहुत शॉर्ट है तो आपका इंप्रेशन सामने वाले पे बहुत खराब पड़ेगा. एटलीस्ट इन एवरी सेमेस्टर, दो सेमेस्टर के बीच में आपने इंटर्नशिप करी होनी चाहिए, या फिर एटलीस्ट 6 months इंटर्नशिप शुड बी डन. दिस टाइम तो बाय डिफॉल्ट आपको इंटर्नशिप करने का मौका मिल गया. GTU इज सो नाइस टू यूसी, एक सब्जेक्ट ही डाल दिया. बट अगले सेमेस्टर में 6 महीने की इंटर्नशिप करने को आपको मिलेगी. गाइज यूटिलाइज दैट. ऐसा नहीं फ्रेंड की कंपनी है तो मैं उसके पास से सर्टिफिकेट ले लूंगा, देन आई विल वॉच इंटरनेट, आई विल डू दैट, डू दिस. नो, सीरियसली इंटर्नशिप करो गाइज. इंडस्ट्री में प्रैक्टिकल ट्रेनिंग से आपको क्या फायदा मिलेगा, रोज का रोज इंडस्ट्री में क्या प्रॉब्लम आते हैं आपको देखने को मिलेंगे, और वो आप इंटरव्यू में बता सकते हो. सपोज वेन आई वॉज फॉर सम टाइम इन जिंदल स्टील्स, गाइज एक बहुत ही अच्छा किस्सा हुआ था कि रात की शिफ्ट में रोलिंग मिल का जो बड़ा रोलर होता है ना गाइज, उसमें शीट जाने की वजह से वो पूरा रोलर 3 टुकड़ों में गिर गया. धड़ाम से आवाज आई एंड शिफ्ट के सब लोग रात को 2:30-2 बजे दे गैदर्ड ओवर देयर एंड दे वर ट्राइंग टू सॉल्व द प्रॉब्लम. अब प्रॉब्लम एक ही है, नया रोलर जल्दी से जल्दी स्टोर में से मंगवाओ और उसको इंप्लीमेंट करो और लाइन को शुरू करो. मेरे इंटरव्यू में ये मुझे कैसे अच्छे से जवाब देने का मौका मिला पता है. दे टोल्ड मी दैट हाउ हैव यू हैंडल्ड द स्ट्रेसफुल सिचुएशंस. देन आई टोल्ड देम दैट मैम वंस व्हेन आई वाज वेरी न्यू इन माय इंटर्नशिप देन दिस इंसिडेंट हैपेंड एंड एट दैट टाइम व्हाट हैपेंड दैट आई लर्नड दैट सम सिचुएशंस लाइक दिस कम देन आई हैड टू कॉल दिस पर्सन आई हैड टू डील विद दीस पीपल्स वी हैड टू इन अ टीम वर्क टू स्टार्ट अ लाइन. ऐसा एक पास्ट का कोई इंसिडेंस आप बता सकते हो अगर आपने अच्छी इंटर्नशिप की है, अगर आपने अच्छे प्रोजेक्ट्स किए हैं. तो अगर आपने प्रोजेक्ट में काम किया है तो डिफिकल्टीज जरूर आई होगी, और उन डिफिकल्टीज को आपके स्ट्रेंथ या वीकनेस में बताने का मौका आपको मिलेगा. सो उसको डेफिनेटली बताना है आपको दैट दिस वॉज माई टीम वर्क, दिस टाइम वी हैड फेस्ड दिस एंड बिकॉज ऑफ दिस दिस हैज हैपेंड. इज इट क्लियर गाइज, येस और नो? Yes, sir. Great. Tell us about your extracurricular and co-curricular activities. See, everyone has a certain interest. If you are very good at music, you have learned some music classes, you have done some music classes. Don't say listening music is my hobby. Everyone listens to a music. But have you done some music class? Have you done some drawing class? Have you done some design class? Have you taken up something extra other than your करिकुलम? वो आपको बताना है. आपने सोपान से या फिर आपने खोडियार से सॉलिड वर्क्स का कटिया का क्लास किया है, देन यू कैन शोकेस दैट एज योर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी. को करिकुलर एक्टिविटीज में डांस, ड्रामा, सिंगिंग, कल्चरल फेस्टिवल में कहीं पे पार्ट लिया है, डेफिनेटली मेंशन दैट इन योर रिज्यूमे, बिकॉज नो वन वॉन्ट्स अ बोरिंग पर्सन अराउंड हिम और हर. दे शुड फाइंड यू इंटरेस्टिंग पर्सन ऑल्सो. If they tell you, can you tell me one incidence about your co-curricular activities, tell them that once in our cult fest, I had participated in this in event and it was fun. We used to rehearse this, we used to do this. They want to see whether you are interesting or not. Usi ke piche ye question dala hua hai guys.
नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट आर योर हॉबीज, लिसनिंग टू म्यूजिक, ट्रैवलिंग, ऐसा कभी मत बोलना गाइस, ये सबके होते हैं. आई एम अ गुड पेंटर, राइट, आई एम अ गुड, आई कैन प्ले गिटार, राइट, आई एम गुड एट स्टैम्प कलेक्शन, आई एम गुड एट करेंसी कलेक्शन, आई एम गुड एट पॉट मेकिंग, आई हेल्प माई फादर टू इन द इंडस्ट्री टू रिक्रूट पीपल, आई फाइंड एंड टॉक टू न्यू पीपल एंड गिव देम रिक्रूटमेंट इन माई इंडस्ट्री. अलग हॉबीज बताओ गाइज. हॉबीज का मतलब है कुछ ऐसा करने का टाइम आपको नहीं मिल रहा है जो आपको करना है, दिस इज योर हॉबीज, और आप कुछ भी करके उसके लिए टाइम निकालते हो, दैट आर योर हॉबीज गाइज. सो ट्राई टू डिफरेंशिएट बिटवीन हॉबीज, को करिकुलर एक्टिविटीज, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, और आपकी एक अच्छी सी हॉबी सोचकर ही जाना गाइज, अच्छी सी हॉबी सोचकर जरूर जाना. कुछ कॉमन बहुत जो है मत बोलना, प्लेइंग क्रिकेट, दैट विल बी योर स्पोर्ट्स क्वेश्चन, डोंट से इट एज अ हॉबी, बट इफ यू वॉन्ट टू इंडिकेट एज अ हॉबी, ट्राई टू गिव आंसर लाइक दिस, मैम आई रियली लव प्लेइंग क्रिकेट, इट इज माई हॉबी टू प्ले क्रिकेट, बट आई डू नॉट फाइंड टाइम टू प्ले क्रिकेट, सो आई डू टेक आउट एवरी संडे टू परस्यू माई हॉबी, ऐसा आपको बोलना है. तो हॉबी वर्ड अंदर आना चाहिए ताकि उनको ऐसा लगे दैट ओके दिस इज रियली हिज हॉबी एंड ही वॉन्ट्स टू लाइक रियली परस्यू दैट हॉबी. सपोज मैंने एक ऐसा क्वेश्चन बोल दिया मैंने कि माई हॉबी इज कलेक्टिंग स्टैम्प, तुरंत वो लोग या माई हॉबी इज टू कलेक्ट करेंसीज, वो तुरंत बोलेंगे जापान की करेंसी क्या है. तो उस टाइम पे आपको पता होना चाहिए जापान की करेंसी येन है. तुरंत बोलेंगे यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की हॉबी क्या है, दिनार है. तो गाइज अगर आपकी कोई हॉबी आपने सोच के फ्रेंड से भी पूछ ली है तो उस हॉबी के बारे में भी डिटेल्ड थिंग आपको पता होना चाहिए, अदरवाइज आपका पोपट वहीं पे हो जाएगा गाइज. सो इफ यू आर रिहर्सिंग सम, इफ यू आर डूइंग सम हॉबीज, ऑनेस्टली टेल दैट. गाइज एम आई ऑडिबल टू एवरीवन, यस और नो, सबको आवाज आ रही है ना? यस सर. Let's quickly go to the next question, which is your favorite sport? Cricket. Suppose मैंने बोल दिया cricket. Instantly वो लोग पूछेंगे, who is the current cricketer, first cricketer in the ICC ranking? If you are really mad about cricket, आपको पता होना ही चाहिए. What is the diameter about the cricket ball? Right? ऐसे questions पूछ सकता. If you are a very good, if your favorite sport is football. Then they will definitely tell you that which is the team who won last time. If you are very good at cricket, they will definitely tell you which team won the say World Cup or tournament last time. तो अगर आपका कोई favorite sport है तो वो सच में आपका favorite sport होना चाहिए guys. उसके बारे में आपको detailed thing पता होनी चाहिए तो ही वो आपका फेवरेट स्पोर्ट है, अदरवाइज वो आपका फेवरेट स्पोर्ट नहीं है. अगर आपका कोई फेवरेट स्पोर्ट नहीं है देन डू रियर्स फॉर दैट, राइट. नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ डू यू हैंडल स्ट्रेस एंड प्रेशर. सी वेरी ट्रिकी क्वेश्चन इज देयर. तो मैंने इसका आंसर पहले भी बोल दिया था. आप ऐसा बोल सकते हो दैट मैम सर आई ऑलवेज वर्क अंडर स्ट्रेस एंड प्रेशर, इनफैक्ट आई अंडरस्टैंड that my skills are doubled when I'm under stress and pressure. फिर वो आपको पूछेंगे कैसे, तो आपको आपका हिस्ट्री का कोई एक पास्ट एक्सपीरियंस आपको बताना है. इज इट ओके गाइज, यस और नो? यस सर. वॉट मोटिवेट्स यू? नेवर से मनी गाइज. मोस्टली पीपल से सैलरी दिस दैट, नो. टेल देम दैट सिंस आई एम वर्किंग इन अ ड्रीम जॉब, सिंस I have so many strengths, or I'm good at this job, I'm good at this ability, that motivates me. Never give an unusual answer under motivation. Sometimes you can also say, ma'am, I am self-motivated. Since I have decided a goal which is very huge, so I always keep thinking about my goal and that is always my motivation. Ye bolna exaggeration bilkul nahi hai, guys. You can also say, ma'am, कोई एक अच्छा आपका, अगर आपने कोई बुक्स रीड की है, कोई एक अच्छा आपका ऑथर है, तो उसका ऑथर का नाम लेके बोल सकते हो दैट मैम आई हैव हर्ड अ सेइंग दैट इफ यू हैव डिसाइडेड अ गोल, इट इज अ क्राइम इफ यू हैव डिसाइडेड अ स्मॉल गोल.
आप ऐसा बोल सकते हो कि एक छोटा गोल सिलेक्ट करना इटसेल्फ इज अ क्राइम, हमेशा लाइफ में बड़ा गोल होना चाहिए. सो आप बोल सकते हो दैट मैम माय गोल इज सो ह्यूज, इट कीप्स मी मोटिवेटिंग, वही मेरा मोटिवेशन है. गाइज इज इट ओके, यस और नो? यस सर. गाइज ये मैंने पढ़ा हुआ है, आई हैव हर्ड दिस इन हिंदी ऑल्सो एंड इंग्लिश ऑल्सो. एक छोटा गोल रखना एक पाप है. Always keep a higher goal in life. Never tell your goals to someone, but always keep your goal, higher goal in life. Because if you don't have a goal, there is no meaning to live life. आप एक का एक काम रोज करते जाओगे और वो आपको कभी motivate नहीं करेगा. But life में bigger goal रखना चाहिए, right? I want to be a billionaire. तो कोई हंसेगा, हंसने दो. That doesn't matter. But एक बड़ा goal आपने रखा है तो आप डेफिनेटली उसके पीछे भागोगे एंड मे बी यू माइट बिकम अ बिलियनर. दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट डू यू फाइंड आर द डिफिकल्ट डिसीजंस टू मेक? आपकी डिसीजन मेकिंग एबिलिटी आपको टेस्ट करेंगे. सो उस पे आप स्मार्टली क्या आंसर्स दे सकते हो पता है? यू कैन टेल देम मैम इट डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन, बट व्हेनेवर देयर इज अ सिचुएशन वेयर आई हैव टू मेक अ डिसीजन वेदर आई हैव टू से यस और नो, I quietly sit for few minutes, recall myself, think on my strengths, weaknesses, and then I take a decision. But ma'am, I am definitely a decision maker. आपको उनको यकीन दिलाना है कि आप एक decision maker हो, क्योंकि उनको कोई confused बंदा अपनी industry में नहीं चाहिए. फिर वो क्या पूछेंगे? आपकी decision ability अच्छी है, बताओ कैसा है? तो आप कोई आपका प्रोजेक्ट का एक्सपीरियंस बता सकते हो. आप ऐसा बोल सकते हो मैम व्हेन आई वाज वर्किंग इन अ प्रोजेक्ट आवर फाइनेंशियल बजट हैड लिटरली क्रॉस्ड, वन ऑफ माय फ्रेंड वाज टेलिंग इट दैट जाने दे छोड़ दे कर देते हैं, बट नो वी हैड टू टेक अ डिसीजन, वी हैड टू कट ऑन द बजट, वी वर्कड अपॉन इट, वी एक्चुअली हैड टू रोम अराउंड अहमदाबाद, वी कॉन्टेक्टेड सो मेनी डीलर्स मैन्युफैक्चरर्स, वी मेड अ डिसीजन एंड वी डेफिनेटली वर्कड अपॉन इट. And then our budget, financial budget was reduced. And finally, we were happy that we took a nice decision. Today, we are so happy. We are not regretting that we did not take a correct decision. So, आपको एक ऐसे point पे आप उनको लेके आना है कि उनको पता लग जाए that okay, yes, this person maybe आप उनको ऐसा भी लगेगा कि आप exaggerate कर रहे हो, doesn't mind. But they should know that okay, you are good with your words. You are good with what you said. Guys, is it clear? Yes or no? Quickly going to yes, sir. Your salary expectations. See, if you are very sure that this is your salary budget, beyond that you or below that you don't want to go, it is okay. I'm always telling people that you can give the answer this way. Ma'am, since the job requires so and so skills and I do have that skills, and since I have told you that these are my strengths, so I will definitely work upon, I will do justice to my job profile. So I am expecting, say the amount, I am expecting somewhere between 15,000 to 20,000, but I am okay if the company offers me somewhere nearby. आपको ऐसा ही बोलना है, एक अमाउंट बोलना है, बट आपको ऐसा भी बोलना है, but ma'am, I am okay if the company offers me amount somewhere nearby. इससे क्या होगा guys? आप decision ले सकते हो. अगर इससे कम offer करेंगे और आपको ऐसा लगता है कि नहीं है, तो आप negotiate कर सकते हो. और वहीं पे तुरंत अगर negotiation start हो गया, and if you feel that okay, I'm good with this negotiation, I don't have much experience, I want to go for the job, then yes or no depends on you. Guys, ये salary वाला question आपको समझ में आया? Yes or no? Yes, sir. आपको ऐसा जरूर बोलना है, मेरे वर्ड्स याद रखना, दैट एक अमाउंट बोल के बोलना है, आई वॉज एक्सपेक्टिंग दिस बट आई एम ओके इफ द कंपनी ऑफर्स मी समवेयर नियर बाय दिस अमाउंट. नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी आई मिस्ड वन. नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 17. साहिल हैज रेज्ड हैंड, बोलो.
सर ये सैलरी का क्वेश्चन है. आपने पहले भी मतलब इसके पहले वाले पॉइंट में आपने एक स्टेटमेंट दिया था दैट माय लव फॉर दिस जॉब एंड ड्रीम जॉब दैट व्हाट मोटिवेट्स मी राइट. तो ये एक अपना कॉन्ट्राडिक्टरी सेंटेंस भी हो जाएगा ना जब सैलरी का पॉइंट आता है दैट यू आर एक्सपेक्टिंग मोर देन द कंपनी इज रेडी टू गिव देन दे विल से दैट यू आर लाइंग अबाउट योर मोटिवेशन. नो मोटिवेशन इज समथिंग डिफरेंट. I said motivation के time पे salary का question मत उठाना. But जब salary का question उन्होंने ही raise किया है, तो फिर you cannot say that it's okay sir, whatever you will give that is okay. No, they will, which means they will understand कि आप इतने desperate हो job के लिए, आपको कोई job नहीं मिल रही है, और आप ऐसा answer दे रहे हो कि आप जो salary दोगे मुझे चलेगी. इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि आपको confidently एक अपनी amount बोलनी है, but आपको उनको ये भी एहसास देना है कि ओके यू आर गुड विथ नेगोशिएशन बट दे विल ट्राई एंड टेस्ट यू ऑल्सो गाइज दे विल ऑल्सो टेल यू ओके देन वी विल गिव यू 50,000 देन यू कैन से दैट मैम फाइन बट आई वुड बी हैप्पी इफ द अमाउंट इज बिटवीन सो एंड सो. एंड गाइज हम इतने मीन्स वी आर नॉट सो मतलब डेस्परेट फॉर अ जॉब के वो कुछ भी दे देंगे तो चले गए. एक अमाउंट तो उनके सामने रखना ही है एंड इट्स नॉट रॉन्ग. सी एवरी वन वर्क्स फॉर मनी right? So it's not wrong to display a amount, but display in a clever manner. Say that I'm okay with your amount, but I'm expecting this. And wo kaise justify kar sakte ho? Ma'am, I have these strengths. My strengths are leaned up with the goal and job profile of your industry. That's why I'm expecting this. तो आप उनको ये यकीन दिला रहे हो कि मैं जो पैसे मांग रहा हूँ वो ऐवे ही नहीं मांग रहा हूँ. मैं जो पैसे मांग रहा हूँ वो इसलिए मांग रहा हूँ क्योंकि मेरा काम भी I'm going to give that work. ठीक है guys? Guys, next question, yes, quickly next question. Maybe बीच में फोन कॉल आ गया था इसलिए आवाज चली गई होगी. मैं वापस बोल रहा हूँ next question. Will you leave this organization if you find a better job? फिर वो bond वाला रह गया ना? Bond वाला मैंने बोला? नहीं बोला? Okay, fine. हाँ एक question साहिल का question आ गया था इसलिए I think मैंने miss कर दिया. Will you sign a bond? See guys, अगर आपको ऐसा लग रहा है that it is a 3-year bond, 2-year bond and you are not happy, then let the bond go. जो आपका answer है, bluntly वहाँ पे बोल दो. I'm sorry ma'am, I'm sorry sir, I won't be able to. Don't directly say no. Just say I'm sorry. पहले apologize करो और फिर reason बताओ. I'm sorry ma'am, I think 3 years is a huge time. Why I'm saying this? Because I definitely want to stick with this organization, but I also want to go with my personal growth. आप उनको ये भी बताओ मुझे आपकी कंपनी में काम तो करना ही है बट उसके साथ साथ मुझे मेरा पर्सनल ग्रोथ भी देखना है. I have a aim and I have a goal. So if that goal is leaning with the job profile, I definitely want to sign the bond. But still, ma'am, I think 1 year bond is okay. 2 years bond is okay. 3 years bond is huge. अगर आपको 2 years भी नहीं अच्छा लग रहा है तो आप guys वो now देखो guys bond की क्या situation में बोलता हूँ. Bond ऐसा होता है कि if you sign a bond and if you breach the bond, तो company might ask you for compensation. वो आपको पैसे. But usually कोई नए बंदे के साथ जिसका experience कम है company परेशान नहीं करती है. इसलिए बॉन्ड इतना स्ट्रिंजेंट या नहीं होता है. बट कभी कभी सम लाइक पीपल द जॉब गिवर्स आर सच कि वो लोग अगर अपने बॉन्ड तोड़ा तो वो क्या करेंगे उनकी सिस्टर कंसर्न्स में बता देंगे कि दिस पर्सन हैज ब्रोकन अ बॉन्ड एंड ही हैज लेफ्ट. ऐसा होता है गाइस. सो आई एम नॉट ट्राइंग टू लाइक make a fear out of this, but I'm telling you that अगर आपको ऐसा लगता है ना bond आपको नहीं sign करना है तो ये चीज आपको आपके parents के साथ discuss करके आपका future goal क्या है उससे शांति से सोच के आपको बताना है. अगर आपको ऐसा लग रहा है instantly answer नहीं दे सकते हो तो you can say that ma'am can you give me some time to think upon this, then maybe I will give you an answer within this time. Yes, Sahil बोलो. सर इसमें अगर बहुत लंबा ड्यूरेशन है बॉन्ड का तो हम एक आंसर ये भी दे सकते हैं कि लाइफ इज फुल ऑफ अनसर्टेनिटीज. तो इन फ्यूचर माइट समथिंग इमरजेंसी सिचुएशन हैपेंस लाइक समवन डाइज और आई हैव टू मूव टू अनदर टाउन और सिटी और स्टेट
then बिल्कुल. I will be in the problem. Very good. Yes, so you can say that. Huge bot is not beneficial for me and neither the organization. Yes, you can say that. But एक cleverly और एक उसमें जोड़ देने का that ma'am, since I told you that I definitely want to work for a longer amount of time with this organization, but what the situation of bond is like, tumne bola that there are several uncertainties attached with the bond. Like we never know what is going to happen in future. So for that reason, I'm a little bit taken aback with signing the bond. And I don't mind signing the bond if it is for this much duration. But if this is the duration, I'm a little bit taken aback. Apus, no, nahi, aise answer dene ki jagah, I'm taken aback. I'm a little bit hesitated. I'm a little bit this, that. ऐसे answer उनको दो कि ताकि उनको लगा, उनको ऐसा लगे कि हाँ इस बंदे को काम तो करना है पर ये bond ही बीच में आ रहा है. So they will like, they might think of keeping the bond aside, right? So guys, did you understand? Right. Yes or no? Sir, I yes sir, definitely. Yes, बोलो. हाँ कोई पूछना चाह रहा है question, बोलो. हाँ sir. हमने बॉन्ड साइन कर दिया ठीक है. अभी 2 साल का बॉन्ड है और हम 6 महीने काम किया, बाद में हमें ऐसा लग रहा है कि भाई नहीं ये कंपनी तो ज्यादा मांग रही है, ज्यादा आउटपुट मांग रही है, तो उसे क्या करें? तभी तो मैं बोल बॉन्ड ब्रेक कर देना चाहिए. बॉन्ड ब्रेक करने के लिए चार्जेस होंगे वो जो आपको बताए जाएंगे, तो आपको वो पे करना पड़ेगा. मैंने बोला ना यूजुअली कंपनीज डू नॉट डू दैट. मोस्ट ऑफ द कंपनीज आर गुड, दे अंडरस्टैंड दैट पीपल डू मूव ऑन. बॉन्ड तो वो इसलिए रखते हैं कि दे वांट द पर्सन टू एटलीस्ट स्टिक फॉर अ ईयर और सो. तो यूजुअली बॉन्ड 1 साल का या 2 साल का होता है. बट अगर कोई ऐसी कंपनी सर जरूरी है क्योंकि जब फ्रेशर होता है तो उसको 6 महीने तो ट्रेनिंग. एग्जैक्टली हाँ, तो मैं वही बोलने जा रहा हूँ कि देखो अगर 1 साल का बॉन्ड है ना गाइज तो यू शुड गो फॉर इट. बिकॉज frequently moving from company to company within 2-3 months is also a bad thing and it will be reflected in your resume. तो कहीं पे भी join करते हो तो कितनी भी difficulties आए, मुझे बहुत सारे यहाँ के passed out students call करते हैं. इसमें से एक मेरा project का student है जिसने SRET का student है जिसने मेरे under project किया था पिछले semester में. वो मुझे हर बार call करके बोलता है sir I am literally tired now I cannot deal with this. But I tell him stick to it. Unless and until they don't tell you to leave, stick to it. Every day is going to be a difficulty, but try to learn from it. But at least stick for 6 months or 1 year. उससे क्या होगा guys, आपके resume में bad चीज नहीं दिखेगी. तो bond का भी ऐसा ही है. अगर आप sure हो कि 2 साल बहुत ज्यादा time है, then you can say like, oh, no ma'am, I'm really sorry, I won't be able to sign the bond for a little bit huge amount of time. ऐसा कुछ आप बोल सकते हो. पर अगर आपको ऐसा लग रहा है कि 2 साल बहुत ज्यादा है, इनफैक्ट 2 साल कभी कभी ज्यादा हो ही सकते हैं, यू कैन अप्रोच देम एंड टेल देम दैट आई एम ओके विद 1-1.5 ईयर, बट 2 ईयर्स इज अ बिग टाइम. सो देखो गाइस, बॉन्ड के लिए तो मैं हर बार स्टूडेंट्स को यही बोलता हूँ, योर पेरेंट्स आर द वेरी गुड ऑप्शन टू आस्क फॉर. उनसे पूछो, आपके फैमिली फ्रेंड से पूछो, आपके प्रोफेसर्स के साथ डिस्कस करो, सर ये सो एंड सो कंपनीज है, इसमें बॉन्ड साइन करना चाहिए या नहीं, और फिर आप अपना डिसीजन ले सकते हो. और अगर आपको ऐसा लगता है बॉन्ड साइन नहीं करना चाहिए, देन डोंट साइन, इट्स ओके, बाद में अपॉर्चुनिटीज आती ही है, राइट? यू कैन प्रैक्टिस एंड वर्क फॉर अनदर कंपनी. नेक्स्ट क्वेश्चन, आई विल क्विकली मूव ऑन गाइज. विल यू लीव दिस ऑर्गेनाइजेशन इफ यू फाइंड अ बेटर जॉब? योर आंसर शुड बी मैम in near future I am definitely not planning to move to another organization unless and until I am getting good work environment over here, and since this job is leaning with my job profile, is leaning with my interest, mere interest ke sath ye job profile match kar rahi hai, ye job jo hai is my interesting job, so definitely I am not planning to leave this job for बेटर जॉब इन फ्यूचर. आपको यही आंसर देना है. अगर आपने ऐसा बोल दिया दैट यस मे बी आफ्टर 6 months और अ ईयर, तो यू विल नॉट गेट इंटरेस्टिंग पोर्टफोलियोज. सो इसका आंसर तो नहीं होना चाहिए, बट इन अ क्लेवर मैनर, राइट गाइज? सो इन शॉर्ट, ये पूरे इंटरव्यू के सेशन में गाइज मैंने आपको क्या सिखाया पता है? मैं ब्लंटली आपको बोल देता हूँ, डिप्लोमेटिक आंसर देना. हर एक चीज का आपको डिप्लोमेटिक आंसर देना चाहिए, और इसमें से मोस्ट ऑफ देम तो गुजराती ही है गाइस. तो गुजराती लोग तो हम लोग सारे डिप्लोमेटिक ही आंसर देते हैं, कभी सही आंसर देते ही नहीं है, आपने सोचा सुना होगा, राइट? तो
स्ट्रेंथ है तो दे दो, वीकनेस है तो कभी वीकनेस मत दिखाओ, डिप्लोमेटिक आंसर दो, सैलरी है बोलो लेकिन डिप्लोमेटिक आंसर से बोलो, राइट, घुमा फिरा के आंसर देने, प्ले विथ योर वर्ड्स, दैट इज व्हाट आई हैव टोल्ड यू. नेक्स्ट क्वेश्चन, वेयर डू यू सी योरसेल्फ इन नेक्स्ट 5 years. गाइस इसका आंसर आपको तभी पता होगा जब आपने कोई बड़ा गोल डिसाइड किया होगा. सी आई विल गिव यू अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. जब मैं एक मॉक इंटरव्यू में बैठा था 3NP सेल में, तब मैंने एक बंदे को पूछा था, हमारा सॉसेट का स्टूडेंट था, वेयर डू यू सी योरसेल्फ इन नेक्स्ट 5 years. तो उसने बोला था मुझे, सर आई डोंट नो वेदर 5 years 10 years, बट इन नियर फ्यूचर आई डेफिनेटली वॉन्ट माई नेम टू बी देयर ऑन गूगल. आई डोंट वॉन्ट टू लिव अ नॉर्मल लाइफ. आई हैव डिसाइडेड सच अ ह्यूज गोल सर दैट आई डेफिनेटली वॉन्ट माई नेम टू बी डिस्प्लेड ऑन गूगल. ओके, आई एम सॉरी, ये बीच बीच में मैसेजेस एंड ये सारे फोन कॉल्स आ रहे हैं इसलिए हो रहा होगा. बट एम आई ऑडिबल नाउ गाइज, आवाज आ रही है सबको? यस सर ओके, अब आ रही होगी शायद आवाज, आ रही है ना गाइज सबको आवाज? नो सर, यू आर नॉट ऑडिबल. अब आ रही है. यस सर. ओके, तो मैंने आपको बोला था गाइज कि अगर आपने आपका अच्छा गोल डिसाइड किया है, बड़ा गोल, सी नेवर हेजिटेट टू कीप अ बिग गोल इन लाइफ, ऑलवेज कीप अ बिग गोल. आई वॉन्ट टू मूव टू कैनेडा, आई वॉन्ट टू बी अ बिलियनर, आई वॉन्ट टू डू दिस, आई वॉन्ट टू बी अ गुड फुटबॉल प्लेयर, आई वॉन्ट टू बी एन एक्टर, आई वॉन्ट टू हायर एन इंडस्ट्री, आई वॉन्ट टू स्टार्ट अ बिग, वॉट एवर फॉर्च्यून यू हैव डिसाइडेड फॉर योर सेल्फ, ऑलवेज बी श्योर अपॉन इट. एंड फॉर दैट यू शुड हैव दैट जील एंड जेस्ट, आपको उस पर कंटिन्यूसली काम करते रहना चाहिए ही. Guys, that life is very boring if it is without a big goal. I'm honestly telling you, years will pass by and if you don't have that goal, after that the life will be very usual. Aapka goal fulfill nahi hoga and you will not be happy. Even if you have money, you will not be happy. So decide a good goal for yourself. Aaj hi sochna shuru kar do, mera life ka bada goal kya hai? Someone has raised hand. Tell me. Sahil, tumne haath upar kiya tha. कुछ पूछना है तो पूछो जल्दी. इफ यू वॉन्ट टू आस्क समथिंग प्लीज आस्क. नो सर. नो. ओके फाइन. क्वेश्चन नंबर लास्ट क्वेश्चन, व्हाट इफ यू आर पोस्टेड फार अवे फ्रॉम होम टाउन. सी गाइस, नेवर फील होमसिक, ऑलवेज बी रेडी फॉर अपॉर्चुनिटीज. अगर आपके सैलरी के अमाउंट के साथ आपका लोकेशन इंक्लाइन करता है, अगर आपको ऐसा लगता है कि सैलरी अच्छी है और मुझे कुछ सीखने मिलेगा बैंगलोर, कर्नाटका, लाइक दिल्ली, बॉम्बे, हाँ घर से दूर, पेरेंट से दूर रहने इज अ डिफिकल्ट थिंग, डोंट बी स्ट्रिंजेंट, अहमदाबाद में ही रहूंगा और यहीं पे काम करूंगा. नो. इनफैक्ट इसका आंसर क्या दे सकते हो पता है तुम? ऐसा आंसर दो, मैम आई लव ट्रैवलिंग, सर आई लाइक ट्रैवलिंग अ लॉट. So even if I am posted away from my hometown, sorry, your voice is not clear. आवाज नहीं आ रही है? आवाज नहीं आ रही है, guys? नहीं सर. अब आ रही है. सब बीच बीच में बहुत अटकती है. अच्छा अब आ रही है ना? हाँ. तो मैं आपको ये बोल रहा था, आप इसका आंसर इनफैक्ट ऐसे cleverly दे सकते हो. मैम, I like traveling a lot. I love traveling a lot. So in fact, this is a really nice situation that if I'm posted somewhere away from my hometown, then I would be frequently, whenever I get holidays or whenever there are week offs, I would be able to plan to visit my hometown. In fact, ma'am, if I'm posted away from my hometown, then the situations will definitely be difficult. But I will get a chance to live in difficult situations and some good learning I will take with me. आपको उनको ऐसा बोलना है कि मुझे होम टाउन से दूर रखोगे तो इनफैक्ट ये अच्छी चीज है, मेरी लाइफ में डिफिकल्टीज आएगी और वो डिफिकल्टीज से मुझे कुछ सीखने मिलेगा.
तो नेगेटिव में मैं आंसर देने से अच्छा है आप उसको पॉजिटिव वे में दो. एंड आई एम टेलिंग यू गाइज, अगर होम टाउन से दूर जाने को मिल रहा है, डू नॉट हेजिटेट, टेक अ जॉब. ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, 6 महीने नहीं अच्छा लगेगा, कंपनी छोड़ने का मन करेगा, 1 साल करो, छोड़ के नई जॉब सिलेक्ट कर सकते हो. बट गो फॉर अ हार्डशिप. हार्ड लाइफ इज अ गुड लाइफ. इजी गोइंग लाइफ में कुछ रखा नहीं है. दैट्स व्हाट, दैट इज माय पर्सनल ओपिनियन फॉर यू. देन यू कैन डिस्कस विथ योर पेरेंट्स के मॉम डैड माय जॉब इज अवे फ्रॉम अहमदाबाद, सो व्हाट शुड आई डू. इनफैक्ट आई विल गिव यू वन एग्जांपल फॉर दिस. बीच में लाइक आई सेड, मेरे जो एक प्रोजेक्ट के स्टूडेंट का फोन कॉल मुझे आया था, ही वॉज टेलिंग मी दैट माई फ्रेंड इज नॉट हैविंग एनी जॉब, ही इज करंटली इन सुरेंद्र नगर, एंड उसके मॉम डैड उसको आने ही नहीं दे रहे, उसको कहीं जॉब नहीं मिली है, वो घर पे बैठा है. सो गाइज, यू कैन टेल योर पेरेंट्स ऑल्सो, एक्सप्लेन देम ऑल्सो दैट एटलीस्ट इंस्टेड ऑफ डूइंग नथिंग, लेट मी टेक अप अ जॉब, आई विल लर्न समथिंग, आई विल मेक मिस्टेक्स, and from my mistakes I will do something good. So if you get a chance from moving from hometown, never say that mere friends yahi pe hai to main yahi pe kaam karunga. Dusri jagah friends jaake ban jayenge, but apne ghar se dur jana hai to jana padega, to jana chahiye, it's okay, right? So guys, these were the 20 questions, common questions which were asked in interview. Ab sabse common mistakes jo log karte hain interviews mein, wo main bol raha hu, kabhi bhi jeans pehen ke mat jana, कभी भी फॉर्मल शर्ट्स, इनफॉर्मल शर्ट्स पहन के मत जाना गाइस. अगर आपके पास फॉर्मल क्लोथ्स नहीं है, खरीद लो, सिलवा लो. फॉर्मल शूज नहीं है, खरीद लो, सिलवा लो. इट इज अ रियली बैड इंप्रेशन अगर आपने दरवाजा खोला एंड आप इनफॉर्मल क्लोथ्स में उनको दिखाई दिए. फर्स्ट इंप्रेशन इज द लास्ट इंप्रेशन, वहीं पे आपकी इंप्रेशन डाउन हो जाएगी. सो मेक श्योर यू आर इन अ गुड अटायर. Not researching the company is a bad idea. अगर उन्होंने आपको बोला कि why, how would you know that you will fit in my company? अगर आपको company के बारे में पता ही नहीं है तो आप क्या answer दोगे? Research करो, उनकी Google site पे जाओ, उनकी site पे जाके पता करो वो लोग क्या कर रहे हैं, वो किस चीज में अच्छे है, आपकी जो आपके interest के हिसाब से वो company में क्या अच्छा हो रहा है. Never smoke before an interview. Keep those bad habits aside at least for one day. Don't forget to turn off your mobile. मैंने जो किया था वो आया है guys, अभी arriving late. Like I told you, for my very first interview, I was very late. Never let that happen. In fact, when you पता करके, आजकल तो हमारे पास Google Apps की facility, Maps की facility है, कितनी सारी facilities है. Interview के आधे घंटे पहले पहुंच जाओ, देखो आजू बाजू क्या है, research करो आजू बाजू क्या है company के आजू बाजू. Dressing inappropriately तो मैंने बोल ही दिया है guys. अगर आप बियर्ड में हो, आपको बियर्ड नहीं उतारनी, एटलीस्ट ट्रिम द बियर्ड. क्लीन शेव करना है तो वो करो. आपके हेयर प्रॉपरली होने चाहिए. योर अटायर शुड बी गुड गाइज. यू शुड नॉट लुक क्लम्सी बैड, यू शुड लुक गुड. नेगेटिव बॉडी लैंग्वेज के बारे में मैंने तुमको सब कुछ बता दिया है. लीन होके पीछे नहीं बैठना है. जेस्टर्स एंड पॉस्चर्स पे वर्क करो गाइज अपने. वो लोग जब बोल रहे हैं तो बीच बीच में इंटरप्ट नहीं करना है. यू शुड नॉट इंटरप्ट इन बिटवीन. इनकेस ऐसा हो भी जाता है तो यू कैन वेरी पोलाइटली से, ओ मैम आई एम रियली सॉरी, आई एम सॉरी फॉर इंटरप्टिंग, राइट. ऐसा नहीं कि मैं सॉरी क्यों बोलूं, मेरी तो गलती नहीं है. डोंट बी दैट मच रिजिड, ओके. इफ यू हैव टू से सॉरी इन बिटवीन, से इट, इट इज फॉर योर बेनिफिट. फंबलिंग अगर हो रहा है तो मैंने आपको बोला है फंबलिंग होगा. पहले 2-3-4 इंटरव्यूज में तो डेफिनेटली फंबलिंग होगा गाइज, बट फंबलिंग आपकी प्रैक्टिस से ही निकलेगा, राइट. वाइवास में और उसमें प्रैक्टिस करके जाओ, आपके फ्रेंड्स के साथ, मदर फादर सिस्टर ब्रदर के साथ कॉन्स्टेंटली वीडियोज उतार के प्रैक्टिस करो, फंबलिंग की आदत निकल जाएगी. ओवर कॉन्फिडेंट या अंडर कॉन्फिडेंट नहीं रहना है. यू शुड बी समवेयर इन बिटवीन. नेवर डिस्प्ले दैट यू आर वेरी वेरी कॉन्फिडेंट योर और यू आर अंडर कॉन्फिडेंट. देखो, नॉट प्रैक्टिसिंग इज अ बिगेस्ट क्राइम गाइस. इंटरव्यू में जाने से पहले टेक्निकल प्रैक्टिस करो, एप्टीट्यूड प्रैक्टिस करो. इंटरव्यू खुद, ये जो 20 क्वेश्चंस मैंने बोले उसके आंसर्स डिसाइड करके जाओ, प्रैक्टिस करके जाओ. बीच बीच में सैलरी का क्वेश्चन कभी लाना नहीं चाहिए. अगर वो लोग बोलते हैं तो ही सैलरी का क्वेश्चन आएगा, वरना फ्रॉम योर साइड यू विल नेवर से एनीथिंग अबाउट सैलरी. ऐसा नहीं दिखाना है कि मुझे जॉब में इंटरेस्ट नहीं है. हाइजीन होना चाहिए. अगर आपको घड़ी घड़ी स्वेट आ रहा है, अपने पास रुमाल है उसको निकाल के, यू शुड कीप योरसेल्फ क्लीन.
नर्वसनेस नहीं होनी चाहिए. नेवर डिस्प्ले योर नर्वसनेस. इंटरव्यू में जाने से पहले गाइज दिस इज द प्री चेक लिस्ट. एम आई ऑडिबल टू एवरी वन गाइज? हाँ या ना? यस सर. नाउ ऑडिबल. नाउ गाइज वेन्यू चेक कर लो अगले दिन. सर बीच में आपका वॉइस बहुत ब्रेक होता है. हाँ राइट. वेन्यू चेक कर लो कहां पे जाना है हमें. गूगल मैप्स में फाइंड आउट कर लो. डॉक्यूमेंट सब अपने पास रखे या नहीं. मेनी टाइम्स जब मैं ग्रुप में मैसेजेस डालता हूं तो लोग पूछते सर कल फाइल लेके जानी है या नहीं. लेके जानी है 100%. हर एक मार्कशीट, हर एक आपने जो भी छोटे से छोटा कोर्स किया है उसकी जो सर्टिफिकेट है, मार्कशीट है, उसका लैमिनेशन आज के आज करवा लो. लैमिनेटेड डॉक्यूमेंट्स ही अपने पास रखो. इमेजिन अगर ऐसा हुआ कि आपको बोला कि अपनी 10th की मार्कशीट दिखा और आपकी फटी हुई मार्कशीट आपने दिखाई तो कितना बैड इंप्रेशन रहेगा गाइस. सारे अपने डॉक्यूमेंट्स को लैमिनेटेड करो. हर एक चीज की 5-5 कॉपी आपके पास होनी चाहिए, जेरोक्स कॉपी. कंपनी के प्रोफाइल के बारे में रिसर्च करके जाओ इंटरव्यू के अगले दिन या दो पांच घंटे के पहले. आपका अटायर फिक्स कर लो, इस्त्री करना है कर लो. मेंटली प्रिपेयर्ड हो जाओ. सुबह अगर आपको बहुत नर्वसनेस हो रही है डोंट लाफ बट आई एम ऑनेस्टली टेलिंग यू प्राणायाम करो. अगर आपको ऐसा लग रहा है मेंटली यू आर वेरी नर्वस सुबह उठ के प्राणायाम करो, योगा करो, रनिंग एक्सरसाइज करो. इनफैक्ट गाइज अगर आपको कोई ऐसा पूछता है ना व्हाट इज योर वीकनेस तो आप उसका आंसर ये दे सकते हो. मैम यस वीकनेसेस आई डू हैव बट व्हाट डू आई डू माय फेवरेट पास्ट टाइम इज गोइंग एट जिम. जिम इज अ रियली स्ट्रेस बस्टर. सो आई डू अ जिम, आई डू एक्सरसाइजेस, आई गो फॉर रनिंग, आई गो फॉर साइकिलिंग. दीज आर द स्ट्रेस बस्टर्स. यस हेलो गाइज अब शायद आवाज आ रही है ना सबको. यस सर. हां गाइज दिस वाज द लास्ट. दिस वाज द लास्ट स्लाइड. जस्ट वेट फॉर अ सेकंड, डोंट लीव. हमें सबको पिक्चर्स लेने गाइज. मेंटली प्रिपेयर्ड रहने के लिए आई एम ऑनेस्टली टेलिंग यू साइकिलिंग करो, एक्सरसाइज करो, रनिंग पे निकल जाओ सुबह, जॉगिंग पे निकल जाओ. राइट मेंटली प्रिपेयर्ड रहना है. लास्ट मिनट चेक देख लो सारी चीजें. देखो मैंने दिखाया वहां पे पोर्टफोलियो लिया है या नहीं, मोबाइल फोन रखा है या नहीं, मोबाइल फोन ऑफ किया है या नहीं. जो जो चीजें साथ में लेके जानी है वो सारी आपके पास होनी चाहिए. थैंक यू सो मच गाइज. दिस वॉज अबाउट अवर सेमिनार. आई होप एवरी वन ऑफ यू हैव फाउंड समथिंग इंटरेस्टिंग फ्रॉम दिस वेबिनार और सेमिनार. यस मेरे पास इसका रिकॉर्डिंग है गाइज. मैं ये रिकॉर्डिंग आपको भेज दूंगा. राइट आप लोग इस या पीपीटी भी है, ये पूरी पीपीटी मैं तीनों ग्रुप्स में भेज दूंगा. ऑल द बेस्ट फॉर योर अपकमिंग इंटरव्यूज एंड सेमिनार्स और व्हाटएवर इज देयर. एनी टाइम इफ यू नीड माय हेल्प यू कैन मैसेज मी. हाँ बोलो साहिल बोलो. हाँ सर ये सेशन तो बहुत सही था लेकिन अगर ऐसा प्रैक्टिकली मतलब इंटरव्यू मॉक इंटरव्यूज हमारे कॉलेज में होने वाले स्टूडेंट होने वाले होने वाले मॉक इंटरव्यूज होने वाले हैं. कुछ ही टाइम में टीएनटी सेल मॉक इंटरव्यू करेगा तो मैं तो बोल रहा हूं देखो मॉक इंटरव्यूज में डेफिनेटली पार्टिसिपेट करना भले ही वो ऑनलाइन है पर वो मॉक होगा. कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वन ऑन वन क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टेस्ट शेयर की जाएगी, एप्टीट्यूड टेस्ट होगी, टेक्निकल टेस्ट होगी. तो क्या है एक प्रोसीजर में से आप खुद पास हो जाओगे तो उसमें जरूर पार्टिसिपेट करना. थोड़े दिनों में ही प्लेसमेंट सेल उसकी लिंक आपको भेजेगा. Now I have a request guys, आप प्लीज आप सबके कैमराज ऑन कर दो, मुझे आप लोगों के पिक्चर्स लेने. देखते हैं आज कौन सा लड़का सबसे हैंडसम लग रहा है और कौन सी लड़की सबसे ब्यूटीफुल. लड़की है नहीं है यही तो प्रॉब्लम होता है ना मैकेनिकल में. इट्स सो बैड वी डोंट हैव गर्ल्स इन आवर कॉलेज डिपार्टमेंट. ओके सर. यस प्लीज गाइज सब लोग आप प्लीज अपने कैमराज ऑन कर दो. प्रिंट स्क्रीन करो. सब लोग चकाचक लग रहे हो. आज ही बहुत सारे लोगों को रिश्ते आने वाले हैं. स्माइल तो करो गाइज. कम ऑन स्माइल. LinkedIn
लिंक्डइन पे हम सबके फोटोज आने वाले हैं, सो जस्ट वेट फॉर अ सेकेंड, आई वॉन्ट एवरीबॉडीज फोटोग्राफ्स. और एंड तक मुझे सुनने के लिए, मुझे बैन करने के लिए थैंक यू सो मच. सर ये तो हमारे लिए था सर, थैंक यू सर. यस अभी भी रुक जाओ गाइस, वी आर टेकिंग पिक्चर्स, वी वांट एवरीवन टू बी देयर, सो काइंडली वेट. पिक्चर्स देख के पता लग रहा है देयर आर सो मेनी मिस्टर इंडियाज एंड मिस्टर गुजरात ओवर हियर. देखो सब इतने अच्छे लग रहे हो, थोड़ी स्माइल तो करो. ग्रेट. अभी भी जाना नहीं है गाइस, प्लीज वेट फॉर अ सेकेंड, जब मैं बोलू तब भी जाना. थैंक यू सो मच गाइस, थैंक्स अ लॉट एवरीवन फॉर अटेंडिंग दिस, ऑल द बेस्ट, एंड व्हेनेवर यू नीड माय हेल्प यू कैन मैसेज.